الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده صلى الله عليه وعلى آله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وقال تعالى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يخشى السدرة ما يخشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم قرة عيني في الصلاة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم محترم بھائیو بزرگو آج ہم سب کا جمع ہونا اس لیے ہے کہ آج کی رات کی کوئی خاص فضیلت نہیں ہے عبادت کے اعتبار سے عام راتوں کی طرح یہ بھی ایک رات ہے لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جو مقام و مرتبہ عطا فرمایا اس کا تذکرہ قرآن پاک میں بیان فرمایا زمینوں سے اٹھا کر اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کی سیر کروائی خرق عادت بہت سے معجزے اللہ تعالیٰ نے انبیاء کو عطا فرمائے لیکن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو خاص طور پر بے شمار معجزے اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے علماء نے لکھا ہے اللہ کے نبی کو ہزار سے زائد معجزے اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے تھے اور بڑے معجزے ان بڑے بڑے معجزات میں معراج کا سفر جس کو 15ویں سپارے میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال کی عمر ہوئی تو اعلان نبوت اور وحدانیت کو بیان فرمایا اور سارے عرب کے اندر شرک و بت پرستی اس کعبۃ اللہ میں بتوں کی ایک بڑی تعداد رکھی گئی تھی اس بت خانے میں جو بیت اللہ تھا وہاں پر ہر طرف شرک و بت پرستی وحدانیت کا انکار اللہ کو لوگ بھول گئے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی اجنبی فضا میں وحدانیت کی آواز لگائی وہ بجلی کا کڑکا تھا یا صوت ہادی ایک ہی آواز میں سوتی بستی جگا دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی محنت کی تو سارے لوگ آپ کے مخالف ہو گئے کہ ہمارے خداؤں کا انکار ان کو برا بھلا کہنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن بن گئے ہر طرح سے تکالیف آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر برسائی گئی اپنوں نے بھی غیروں نے بھی ہر طرف سے اللہ کے نبی کو ستایا گیا آپ کا سول بائیکاٹ کیا گیا شیب ابی طالب جہاں پر زندگی کے گزارنے کا کوئی ذریعہ نہیں ہے بالکل کیکر کے درخت ہیں مکے سے باہر کی وادی شیب ابی طالب میں تقریباً 3 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے خاندان والوں کو رکھا گیا کہ نہ کوئی خرید و فروغ کر سکتا ہے
ना उनको कोई खाना दे सकता है, ना उनसे कोई मिलने जा सकता है। ऐसे तकलीफ़ में अल्लाह के नबी और आपका ख़ानदान आपका साथ दिया। बच्चे दूध की भूख की शिद्दत की वजह से दूध पीते बच्चे बिलकते थे, रोते थे, माओं के सीनों में दूध खुश्क हो चुका था। ऐसी बड़ी तकालीफ, उसके बाद अल्लाह ने छुटकारा दिया। वो अहदनामे को दीमक ने चाट लिया, माहिदा ख़त्म हो गया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहलिया मोहतरमा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा उम्मुल मोमिनीन है। सारे गमों से जब चूर आप आते थे, ज़ख्मों से चूर है, गमों से चूर है, घर में दिलासा देती थी, हिम्मत बढ़ाती थी। इसीलिए फरमाया नेक बीवी बहुत बड़ी नेमत है जो तुम्हें नेकी के कामों में उभारती है। ये दुनिया का बहुत बड़ा खैर है, उसकी क़दर करने का हुक्म फरमाया। सारे गम भुला देती थी अम्मा जान हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा। आपके चचा अबू तालिब ईमान न लाने के बावजूद भी आपकी दस्तगीरी फरमाते, ज़ालिमों से बचाते। दोनों का भी इंतकाल हो गया। आमुल हुज़्न का अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस साल को फरमाया कि मेरे लिए गम का साल है। अब मक्के में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जीना दो भर हो गया। हर तरफ से मसाइब हैं, आलाम हैं, जान के ख़तरे हैं, हर वक्त मारने की साजिशें हैं। अल्लाह के नबी अपनी कौम से नाउम्मीद हो गए कि ईमान लाने वाले नहीं हैं, थोड़ा सा अपने खित्ते और इलाके से हटकर मैं दीन की दावत दूँ। आप ताइफ तशरीफ़ ले गए, तकरीबन 100 किलोमीटर दूर का फासला है, ज़रख़ेज़ इलाका है, वहाँ पर आपने जाकर दीन की दावत दी। तीन सरदार वहाँ थे, तीनों ने आपकी मुखालिफत की, आपका मजाक उड़ाया और आपकी बात का इनकार किया। इसी पर बस नहीं किया, बल्कि जब आप नाउम्मीद होकर जाने लगे तो शरीर और अवबाश किस्म के लड़कों को आपके पीछे लगाया कि आपका मजाक उड़ाएं, तालियां पीटें, आपको पत्थर मारें। तकरीबन 1.5 मील तक अल्लाह के नबी को सताया गया, पत्थर मारे गए, जिस्म लहू लहान हैं, ज़ख्मों से चूर हैं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सारी इंसानियत की हिदायत के लिए दुनिया में तशरीफ़ लाए हैं, आपको सताया जा रहा है, पत्थर मारे जा रहे हैं, सारा जिस्म खून से लहू लहान है और खून बहता हुआ जूतों से बहता हुआ जूतों से निकलकर ज़मीन पर गिरने के करीब है। अल्लाह के नबी उस खून को अपने हाथों से समेटकर अपने जूते में डालते हैं और यूँ फरमाते हैं कि अगर खून का ख़तरा ज़मीन पर गिर जाएगा, अल्लाह जलाल में आएंगे और इनको नीस्त नाबूद कर देंगे। जिब्राइल अलैहिस्सलाम दो फरिश्तों को लेकर आए, अल्लाह के नबी चंद कदम आगे चले, थोड़ा सा इत्मीनान हुआ इन शरीरों से, तो एक अजीब दुआ अल्लाह के नबी ने मांगी अपनी बेकसी की। अल्लाह ये लोग नहीं मानते, इसमें मेरा ही कसूर है, जैसे तेरे दिन की बात बताना था मैं नहीं बता सका। मालूम होता है तुम उससे नाराज़ है, इसलिए ये मेरे पीछे लगे हुए हैं। अगर तू नाराज़ ना होता तो मैं पत्थर ना खाता, मेरे जिस्म से खून ना बहता। अपनी बेकसी की, अपनी मजबूरी की, अपनी कोताही की, नबी जो होता है वो कौम के हक़ में रहनुमा और खैरखा होता है। और अल्लाह से कह रहे हैं, अल्लाह अगर तू नाराज़ मुझसे नहीं है तो दुनिया के किसी गम की मुझे परवाह नहीं है, अगर तू राज़ी है तो मैं राज़ी हूँ, अगर तू नाराज़ है तो अल्लाह ये बहुत बड़ा मसला है, तुझको राज़ी करना मेरा सबसे पहला काम है। अल्लाह को ये आपकी दुआ इतनी भाई। जिब्राइल अलैहिस्सलाम दो फरिश्तों को लेकर आए और जो ताइफ की वादी है दो पहाड़ों के दरमियान में मौजूद है, कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आप कह दें तो ये फरिश्ते जो इन पहाड़ों पे मामूर है, अल्लाह का हुक्म है कि आपके इशारे के ये मुतमन्नी हैं, अगर आपका इशारा हो जाए तो ये पत्थरों को मिला दें, ये चक्की की ज़रा पीस कर नीस्त नाबूद हो जाएं। कुर्बान जाइए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
कि उन अदाओं पर, उन बातों पर जो फरमाया, अल्लाहुम्मा हदी कौमी इन्नहुम ला यालमून, ऐ अल्लाह मेरी कौम को हिदायत दे, वो मेरे मकाम और मर्तबे को नहीं जानते। दुआएं दी हिदायत की पत्थर खाकर, वो नबी हमें दिया गया। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाउमीद होकर मक्का तशरीफ़ ले आए, रात का वक्त था, मुख्तलिफ़ रिवायतें हैं कि कौन से महीने में कौन सी तारीख को कौन से दिन शबे मेराज हुई, बहुत सी रिवायतें हैं, कोई मज़बूत बात नहीं कही जा सकती है। बाज़े लोग कहते हैं कि रबीउल के महीने में हुई, बाज़े कहते हैं रजब के महीने में हुई, बाज़े कहते हैं ज़िलक़ादा के महीने में हुई, मुख्तलिफ़ महीनों के नाम हैं और मुख्तलिफ़ तारीख़ों के नाम आते हैं और मुख्तलिफ़ दिनों के नाम आते हैं कि जुमा के दिन हुआ, पीर के दिन हुआ, लेकिन ठोस बात इसके अंदर नहीं मिलती कि तारीख़ क्या थी, महीना कौन सा था। लेकिन ज़्यादातर मुताख़िरीन का जो कौल है वो रजब की 27वीं तारीख है जिसमें शबे मेराज का वाक़िया रुनुमा हुआ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रिवायत में आता है, हतीम में सोए हुए थे, आपके दाएं बाएं आपके चचा जाफ़र इब्न अबी तालिब और कोई सहाबी सोए हुए थे, और एक रिवायत में आता है आप अपनी फूफी के घर हज़रत उम्मे हानी रज़ी अल्लाहु अन्हा के घर सोए हुए थे। आप सोते हुए ये दुआ कर रहे हैं, ऐ अल्लाह मेरा कोई आसरा नहीं, कोई सहारा नहीं, मेरे ज़ख्मों पर कोई मरहम लगाने वाला नहीं, मेरे गमों का कोई दिलासा देने वाला नहीं, ज़ख्मों से चूर है, जिस्म लहू लहान है, बिस्तर पे लेटे हुए हैं। ये कहते कहते आपको आँख लग गई, गुनूदगी के आलम में थे, ना ज़्यादा आँख लगी थी ना बिल्कुल होशियार थे, गुनूदगी के आलम थे, आलम में थे। जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, पैरों को दबाया और यूँ कहा, ऐ मोहम्मद उठिए, इन्नल्लाहा यक़रऊका सलाम, अल्लाह ने आपको आसमानों से सलाम भेजा है। फिर फरमाया, इन्नल्लाहा युश्ताक़ु इलैका, अल्लाह आपसे मिलने के लिए मुश्ताक हैं, अल्लाह आपसे मिलने के लिए बेचैन है। वहाँ से उठाया, हरम में लेकर आए, वहाँ पर आपका सीना चीरा गया। ये सबसे पहली ओपन हार्ट सर्जरी है दुनिया की जो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल चीरा। चार मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल चीर कर बाहर निकाल कर धोया गया। 2 साल की उम्र में, 10 साल की उम्र में, जब आपकी बेअसत हुई, नबूवत मिली उस वक्त, और एक मेराज के वाक़े पर। पहले शुरू से ही कि आपके दिल से धोकर हर तरह से दिल को पाक व साफ़ किया कि गुनाह का ख़्याल भी आपके नबी के दिल के अंदर नहीं आ सकता। नबी जो होता है वो मासूम होता है। फिर जब 10 साल की उम्र हुई तो आपके दिल को धोया गया लहू अल अईब से कि उस उम्र में खेलकूद की तरफ ज़्यादा तवज्जो होती है, क्योंकि नबूवत का मकाम बहुत ऊंचा होता है। जब नबूवत मिल रही है, क़ुरान उतर रहा है, उस वक्त धोया गया कि इसमें अल्लाह के नूर को दाखिल किया गया कि अल्लाह का कलाम इसके अंदर आना है। और मेराज के मौके पर दिल चीरा, सीने को भी चीरा, दिल को भी चीरा, और आसमान से 2 तश्त लेकर आए थे। एक में नूर भरा हुआ था, दूसरे में दिल रखा, जमजम के पानी से धोया। उलमा फरमाते हैं जितने भी पानी हैं सब पानियों से सबसे ज़्यादा मुतबर्रक कोई पानी है तो वह जमजम का पानी है। पानी आसमान से भी ला सकते थे, सलसबील है, जन्नत में नहर है, हौज़े कौसर है, लेकिन अल्लाह के नबी के दिल को धोया गया वो जमजम से। तो बताया कि जमजम से मुतबर्रिक मुबारक पानी, अहम तरीन पानी, अफजल तरीन पानी कोई नहीं हो सकता जिससे अल्लाह के नबी के दिल को धोया गया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल के अंदर नूर भरा गया, जो नूर लाया गया था, उस नूर को भर कर फिर दिल को सीने में रख दिया, रगें अपने आप जुड़ गई, फिर सीना अपने आप जम गया अल्लाह की कुदरत से। हतीम में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 रकात नमाज पढ़ी।
मेराज का जो सफ़र हुआ है वो मस्जिद से हो शुरू हुआ है, मस्जिद पे ख़त्म हुआ। अल्लाह के नबी दुनिया के भी सफ़र मस्जिद में दो रकात नमाज पढ़ के करते थे, फिर सफ़र से लौट कर मस्जिद आते थे, दो रकात नमाज पढ़ते थे। इस्लाम में मसाजिद की अहमियत मेराज के वाक़े से मालूम होती है कि मसाजिद की अहमियत कितनी बड़ी है। इतना ऊंचा अजीम तरीन सफ़र, आसमानों का सफ़र, जिसकी इब्तिदा मस्जिद से हो रही है, तो जोड़ा गया है कि मुसलमान का ताल्लुक मस्जिद से होना चाहिए, अपने घर से नहीं होना चाहिए, मस्जिद से होना चाहिए। ये बरकतों की जगह है, ये खैर की जगह है, ये अल्लाह का घर है, अल्लाह की मेहमानी में होता है जो मस्जिद में आता है। लेकिन आज हमें मस्जिद में दिल नहीं लगता, जुमा के लिए आते हैं, पिछली सफ़ में खड़े होते हैं, खुतबा भी खड़े खड़े सुनते हैं, इमाम एक सलाम फेरता है, दूसरे से पहले उठ के घर जाते हैं। इनको भगोड़े कहा गया है, ये भगोड़े हैं जो अल्लाह के घर से भागते हैं। मस्जिद में तबीयतें नहीं लगती, मस्जिद में दिल नहीं लगता। मस्जिद में आने वाले को ईमानदार होने की अलामत बताया कुरान में, इन्नमा यअमुरु मन मसाजिदा, जो मस्जिदों में मस्जिदों को आबाद करने वाले वही हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया मस्जिदों में रहने वाले मस्जिद के खूंटे हैं, अल्लाह उनसे राज़ी होता है। तो सफ़र अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहाँ से, मेराज का जो सफ़र हुआ मस्जिद हराम से हुआ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक सवारी लाई गई आसमान से, जिसको बुराख कहते हैं। बुराख ये बर्क से है, बर्की जिसको हम कहते हैं, बर्की बिजली। बिजली की तेज़ी कितनी होती है, आप यहाँ बटन दबाते हैं वहाँ पर लाइट बल्ब चालू हो जाता है, आप वहाँ बटन दबाते हैं यहाँ फ़ैन चालू हो जाता है, कितनी तेज़ी से, सेकंडों में। तो बुराख ये जानवर था जो खच्चर की तरह था, घोड़े से थोड़ा छोटा था और गधे से थोड़ा बड़ा था। उसकी हैयत की कैफियत अल्लाह के नबी ने नहीं बताई है, ना कहीं हदीस में ज़िक्र है, ना उसकी कोई तस्वीर है कि भाई तस्वीर लेके रखी गई हो, ऐसी कोई चीज़ नहीं है। लेकिन खुराफात का इतना बुरा मुसलमानों के अंदर दौर है कि घोड़े की फ़ोटो चेहरा उसमें किसी परी का लगा के घर में लगाते हैं और इसको बुराखुन नबी का नाम दिए हुए हैं। घर में फरिश्ते दाखिल नहीं होते, ये वाहियात है, दिल में आने वाले ख़यालात की वो तस्वीरें हैं, लेकिन उसकी कोई हकीकत नहीं है। अल्लाह के नबी ने उसकी कैफियत तक बयान नहीं की, बल्कि यूँ फरमाया कि जहाँ मेरी निगाह पड़ती थी वहाँ पर उस जानवर का कदम पड़ता था, उसकी तेज़ी का यह आलम था। ये सफ़र मस्जिद हराम से हतीम से शुरू हो रहा है। हतीम किसको कहते हैं, काबतुल्लाह से लगा हुआ एक हिस्सा है, जो मक्के वालों ने काबतुल्लाह के बनाने का इरादा किया तो पैसे कम पड़ गए, हलाल पैसा, पाकीज़ा पैसा कम पड़ गया, तो उसकी बुनियाद तो बड़ी बनाई थी लेकिन पैसा ना होने की वजह से बुनियाद को खींच कर खरीब कर दिया और वो हतीम का जो हिस्सा है उसको छोड़ दिया। वो हतीम भी बैतुल्लाह के अंदर दाखिल है। अम्मा जान आयशा का दिल चाह रहा है, कहने लगी अल्लाह के नबी मेरा भी दिल चाहता है मैं बैतुल्लाह में नमाज़ पढ़ूँ, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया आयशा हतीम में पढ़ ले, हतीम गोया के बैतुल्लाह है। तो वो बैतुल्लाह का हिस्सा है हतीम, वहाँ से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़र शुरू हुआ बैतुल मक़दिस का। सुबहानल्लज़ी असरा, ये एक सूरत है जिसकी आयत की जो इब्तिदा शुरू होती है सूरत की सुबहान से होती है। 114 सूरतें कुरान पाक में, लेकिन कोई आयत सुबहान से शुरू नहीं होती, क्योंकि ये अजीब व गरीब वाक़िया, इंसानों की अखलें इसको कबूल करने को तैयार नहीं हो सकती। तो वहाँ पर अल्लाह कह रहे हैं कि ये मेरी कुदरत से मैंने किया, सुबहान बावो बरकत है वो ज़ात जिसने ये उस वाक़े को, इस वाक़े को रोनुमा करवाया, अल्लाह की कुदरत से बईद नहीं है, मैंने करवाया। सुबहानल्लज़ी, उस ज़ात ने इस वाक़े को रोनुमा कराया जो बरगज़ीदा है, पाकीज़ा है, उस ज़ात ने इस वाक़े को करवाया। सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही, अपने बंदे को, ये वाक़या ख्वाब में नहीं हुआ है,
ये वाकया ख्यालात में नहीं हुआ है, ये वाकया जीती जागती शक्ल में अल्लाह के नबी आसमानों को जाकर आए, अपने जिस्म के साथ जाकर आए, यही मेराज है। जीती जागती आँखों से अपने जिस्म अतहर के साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों की सैर किए हैं, इसी को मेराज कहते हैं, असरा कहते हैं। बिअब्दिही लैला, लैला का जो लफ्ज़ है वो नकेरा है। लैल कहते हैं रात का बहुत ही कमतर हिस्सा, कुछ हिस्सा, थोड़े से रात के हिस्से को लैल कहते हैं। तो यानी इसमें बताया गया अल्लाह ने अपनी कुदरत से अपने नबी को उनके जिस्म के साथ मुख्तसर वक्त में आसमानों की सैर करवाई। मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा गए, दरमियान में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ मकामात पे उतरे हैं। वहाँ पर जहाँ इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई, कोहे तूर पर जहाँ हज़रत मूसा को नबूवत मिली, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जहाँ पैदाइश हुई बैतुल लहम, और आपको वो मकाम बताया गया मदीना जहाँ आपको हिजरत करके जाना है, रास्ते में ये चीज़ें बताई जा रही है, मुख्तसर वक्त के लिए आपको वहाँ पर उतारा जा रहा है। आगे चलते चलते अल्लाह के नबी को सवारी पर ही बुराक पर बैठे हैं, अजीब किस्म की खुशबू आई। जिब्राइल से पूछा कि ऐ जिब्राइल, यहाँ बैतुल मक़दिस के करीब में मिस्र के इलाके में यहाँ पर एक बस्ती चमक रही है, वादी चमक रही है, और यहाँ से खुशबू की लपेटें आ रही है, ये कौन सा मुबारक जगह है? तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि यहाँ पर एक माँ और दो बेटियों की खबरें हैं जो फिरौन के दरबार में रहती थी और उसकी बेटियों को कंघी करती थी, कंघी हाथ से गिर गई तो उसने बिस्मिल्लाह कहकर उठाया। जो अल्लाह की ज़ात पर ईमान रखती थी, मूसा के खुदा पर ईमान रखती थी, बेटी ने फिरौन से शिकायत की कि अब्बा जान, आपके महल में आप दावा करते हैं अना रब्बुकुमुल आला, और यही बांदी आपकी खुदाई का इनकार करती है। तो फिरौन ने उसको वो दर्दनाक सज़ाएँ दी कि दूध पीती बच्ची को उसके सामने एक बड़ी कढ़ाई में तेल गरम किया, अब वो तेल उबलने लगा तो उस बच्ची को उस आँखों के सामने उसके सीने से खींचा और उस उबलते हुए तेल में डाला, जिससे हड्डियाँ और गोश अलग अलग हो गए। कहा कि वो कहने लगी कि मेरा ईमान इतना कमज़ोर नहीं है कि मैं अपने खुदा से ईमान को छोड़ दूं बेटी के ख़त्म होने पर। दूसरी को खींचा जो चलने के काबिल थी, कहा कि अगर तू मुझको खुदा नहीं मानेगी तो इसको भी डालूँगा। कहा कि मैं तुझको खुदा नहीं मानती, उस बच्ची को भी उठाया और उस कढ़ाई में डाल दिया, जिसकी वजह से हड्डियाँ अलग हो गई और गोश अलग हो गया। अब कहने लगा कि अगर तू ईमान नहीं लाएगी तो तुझको भी यही हशर किया जाएगा। तो कहने लगी कि अगर मेरी 100 जाने होती, सैकड़ों औलादें होती तो सबको कुर्बान कर देती, लेकिन मैं ईमान से हाथ नहीं धोती। ईमान इतना कीमती है मोमिन के लिए, ईमान ही पर दुनिया और आखिरत की कामयाबी है। आज थोड़ी थोड़ी चीज़ों पर ईमान बिक रहा है, इर्तेदाद का माहौल है, वजह यही है कि हमने ईमान के लिए कुर्बानियाँ नहीं दी हैं। उस खातून को उठाकर उस कढ़ाई में डाला जा रहा है तो कह रही है, मेरी इल्तिजा सिर्फ इतनी है कि जब इस कढ़ाई में मुझे डाल दे और मेरा गोश और हड्डियों से उतर जाए तो मेरी हड्डियों को फेंकना नहीं, बल्कि मेरी और मेरी बेटियों को बेटियों की हड्डियों को किसी एक जगह दफन कर देना। उसकी वसीयत के मुताबिक उन हड्डियों को यहाँ दफन किया गया है। अल्लाह ताला उसके ईमान को इतना कबूल फरमाया कि उसको उस वादी को जन्नत का नमूना बनाया है, वहाँ से खुशबुएँ फूट रही हैं। जो कुर्बानियों को देता है अल्लाह उसकी कुर्बानियों को ज़ाय नहीं करते, उसके लिए आने वाले लोगों के लिए नमूना बनाते हैं, खुशखबरी का ज़रिया बनाते हैं। अगर अल्लाह के नबी वहाँ से बैतुल मक़दिस पहुँचे, वहाँ पर सवारी को उतारा गया और सवारी को वहाँ पर पत्थर से जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बांधा। बैतुल मक़दिस जिसकी तामीर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिनों के ज़रिए से करवाई है, मुसलमानों का क़िबले अव्वल है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पर 17 महीने क़िबला करके नमाज़ पढ़ी है, और वो जो इलाका है बैतुल मक़दिस, वहाँ पर हज़ारों अंबिया की खबरें हैं,
इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, यूसुफ अलैहिस्सलाम, बड़े बड़े अम्बिया इकराम की वहाँ पर ख़बरें हैं। अल्लाह के नबी को उस मकाम पर क्यों ले जाया गया? ताकि वहाँ की बरकतें, उस बरकत वाली ज़मीन पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले जाना मकसूद था, ताकि वहाँ की बरकतों का हुसूल हो जावे। फिर वहाँ पर अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से तमाम अम्बिया अलैहिस्सलाम को जमा फरमाया, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। आपने वहाँ पर दो रकात नमाज पढ़ाई, वो कौन सी नमाज थी? उलमा फरमाते हैं कि उस वक्त तो नमाज फ़र्ज नहीं हुई थी, वहाँ पर अम्बिया अलैहिस्सलाम की इमामत करवाना मकसूद था और आपको इमामुल अम्बिया बनाना था और ये बताना था कि अब किसी की इख्तदा नहीं, अब अल्लाह के नबी की इख्तदा करना है, यहूदियों को भी, ईसाइयों को भी, मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों को भी, ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों को भी, अब कोई शरीयत नहीं चलेगी। अगर इख्तदा में आना है, किसी की इमामत में आना है, तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इमामत करवाई गई। वहाँ पर अल्लाह के नबी ने एक फसीह व बलीग खुतबा अम्बिया अलैहिस्सलाम को दिया। अब वहाँ से आसमानों का सफ़र हो रहा है। ये 15वें पारे में बैतुल हराम से बैतुल मक़दिस का सफ़र बयान किया गया। सुभानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर। अब यहाँ से अल्लाह ताला ने सूरह नज़्म में आसमानों की सैर का वाक़िया बयान फरमाया है। असरा कहते हैं रात में चलने को, ये रात का सफ़र है बैतुल मक़दिस से, बैतुल हराम से बैतुल मक़दिस का। अब यहाँ बैतुल मक़दिस से जो सफ़र है वो आसमानों का, जिसको मेराज कहते हैं। मेराज के माना आते हैं चढ़ने के, सीढ़ी के। आसमानों की सैर अल्लाह ताला ने नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को करवाई। रिवायत में आता है यहाँ पर दूसरी सवारी लाई गई, जिसको रफ़रफ कहा जाता है। रफ़रफ के जो जानवर, जो सवारी थी, वो सीधा ऊंचाई की तरफ जाती थी, जैसे रैकेट जाता है आसमानों में, सीधा पहले आसमान पे पहुंचे, दस्तक हुई, कहा कौन? मैं जिब्राइल। जिब्राइल अलैहिस्सलाम का तो आना जाना दुनिया बनी जब से था। कहा तुम्हारे साथ कौन है? ये मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, अल्लाह ने इनको बुलवाया है। तो उलमा ने लिखा है कि अपने घर में भी जा रहे हो तो घर में इजाज़त लेना चाहिए। दस्तक देने के बाद पूछा जा रहा है कौन हो, तो ये नहीं कहना चाहिए कि मैं हूँ, ये अदब के ख़िलाफ़ है। कहना चाहिए कि मैं हूँ, मतलब मेरा नाम ये है, मैं अब्दुल्ला हूँ, अब्दुर्रहमान हूँ, ये कहना चाहिए। इस मेराज के वाक़े से पैगाम दिया गया कि दस्तक देना, पूछने पर अपना नाम बताना चाहिए। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने नाम बताया और साथ में आने वालों का भी नाम बताया। पहले आसमान पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। इसमें हिकमत क्या है? उलमा फरमाते हैं कि बहुत से अम्बिया थे, लेकिन मखसूस अम्बिया से आसमानों पे मुलाकात कराई गई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्के से निकाला गया और हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाला गया। दोनों में कुछ चीज़ें मिलती थी तसल्ली के लिए कि देखो जिनसे मिलाया जा रहा है, आप गम ना करो, आपके लोगों ने आपको शहर से निकाला, मुल्क से निकाला, ये देखो जिनको जन्नत से निकाला गया है, आप गमगीन ना हो। तसल्ली के लिए हज़रत इब्राहिम, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात कराई गई। दूसरे आसमान पे पहुँचे तो वहाँ पर हज़रत ज़करिया, हज़रत यहिया, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई कि जिनके ऊपर अब उनकी कौमों ने जो जुल्म व सितम ढाए थे, ज़करिया अलैहिस्सलाम को आरे से काटा गया, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर तरह तरह के जुल्म किए, सूली पे चढ़ाने के लिए आपको ढूंढा गया, अल्लाह ने अपनी कुदरत से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों पे ज़िंदा उठाया। क़यामत के करीब आएंगे और वो जो है हिंदुस्तान में या कोई इलाक़ों में नहीं आएंगे, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से, ईसा अलैहिस्सलाम तो जो है दूसरी जगह तशरीफ़ लेकर आएंगे, लेकिन आज हिंदुस्तान में बहुत से लोग ईसा होने का दावा कर रहे हैं, मेहदी होने का दावा कर रहे हैं, ये सारे के सारे झूठे हैं।
जब हमको मालूम हो कि जो है कौन कहाँ आने वाले हैं तो इसका यकीन होगा, तो ऐसे बहकावे में हम नहीं आएंगे। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, हज़रत ज़करिया से हुई, हज़रत यहिया अलैहिस्सलाम से हुई, और वह तसल्ली का सामान बना कि इनको भी सताया गया है, अभी ए नबी आप गम न करें, आपको सताया गया है तो आपसे पहले अम्बिया को भी सताया गया है। उसके बाद यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से तीसरे आसमान पर मुलाकात हुई, और वहाँ पर मुलाकात कराने की हिकमत यह है कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को सगे भाइयों ने तकलीफ़ दी, वालिद से मोहब्बत की वजह से हसद करने लगे और कहा कि हम तफरी के लिए ले जाएंगे, ले जाकर जो है कुएं में डाल कर आए, कुएं से निकाले गए तो काफिले को बेच दिया, सगे भाइयों ने दुश्मनी की और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने ख़ानदान वालों ने तकलीफ़ें दी, पत्थर मारे, तरह तरह की तकलीफ़ें दी, आपकी राह में कांटे बिछाए, ऐ नबी आप गम ना करें, आपको तकलीफ़ें दी गई है तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को उनके सगे भाइयों ने भी तकलीफ़ दी है। तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से चौथे आसमान पर, पाँचवें आसमान पर ईसा हज़रत जो है इदरीस अलैहिस्सलाम से, शीस अलैहिस्सलाम से, छठे आसमान पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात करने की हिकमत क्या है कि वो उनके ज़माने में फ़िरौन ने आपको तकलीफ़ें दी, आपके ज़माने में अबू जहल फ़िरौन की शक्ल में आपको तकलीफ़ें दी, ए नबी आप गम ना करें, आपसे पहले नबियों को भी तकलीफ़ें दी गई। आखिर में सातवें आसमान पे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई कि देखा वहाँ पर बैतुल मामूर है, वहाँ पर भी काबा बना हुआ है जिसका तवाफ़ फरिश्ते करते हैं, और उसकी बताया वो हदीस पाक में आता है कि एक फरिश्ता तवाफ़ करता है तो क़ियामत तक उसका नंबर फिर नहीं आता, इतने फरिश्ते रोज़ाना तवाफ़ करते हैं। बैतुल मामूर से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम टेक लगाए हुए बैठे हैं, हर आसमान में आपका प्रोटोकॉल हो रहा है, आपका इस्तकबाल हो रहा है, हर एक कह रहा है नबी आ गए भाई आ गए, नबी आ गए भाई आ गए, रसूल आ गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कह रहे हैं बेटे आ गए, नबी आ गए। नबी बेटा नबी के नबूवत के मकाम पर हो लेकिन उसकी वजह से नबी बनने के बाद भी बाप से बड़ा नबी नहीं हो सकता, बाप का मकाम बताया गया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्राहीम अलैहिस्सलाम का हाथ का बोसा लिया और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हुई। उसमें हिकमत ये बताई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे आखिरी जो अमल होगा ज़िंदगी का वो हज होगा, हज पर आपकी ज़िंदगी का इख्तिताम होगा, इसीलिए यह हिकमत बताई हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फ़रमाया ऐ अल्लाह के नबी आप अपनी उम्मत को मेरा सलाम कहिए। कितनी खुश नसीब है ये उम्मत कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम सलाम भेज रहे हैं। तो उलमा ने लिखा है कि जब ये हदीस सुने तो वालेकुमुस्सलाम कहना चाहिए ताकि वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सवाल सलाम का जवाब हो जाए। कहा और यूँ कहा कि ऐ नबी आप अपनी उम्मत को कहिए कि जन्नत की मिट्टी बड़ी ज़रखेज़ है, इबादत करेंगे वहाँ पर जन्नत में बहुत सी नेकियों का अजर कई गुना मिल जाएगा। तो उम्मत को ताकीद की इबादत के करने की, ज़िक्र अज़कार के करने की। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ उससे भी ऊपर गए सातों आसमानों के ऊपर। वहाँ पर जाने के बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम जन्नत की सैर करवाए, जहन्नम की सैर करवाए, वहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म के अजाबात भी देखे, मुख्तलिफ़ किस्म की जन्नत की नेमतों को भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा। जन्नत में आगे चल रहे हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि जन्नत में खेती लगी हुई है और उसके फल पके हुए हैं, लोग काट रहे हैं, फल काटते हैं फ़ौरन दूसरा फल लग जाता है, फिर उसको काटते हैं फिर दूसरा लग जाता है। पूछा जिब्राईल ये क्या बात है, फरमाया कि आपकी उम्मत के लोगों के इखलास वाले अमाल की ये बरकत है कि इखलास से अमल करेंगे अल्लाह उसका अजर ऐसे ही अब बंदों को देंगे, आपकी उम्मत को देंगे, कि अमल को वज़नी बनाना, इखलास वाला बनाना, क्योंकि क़ियामत में अमाल तोले जाएंगे, गिने नहीं जाएंगे, नापे नहीं जाएंगे, वहाँ पर अमाल को तोला जाएगा, वज़नी होंगे नहीं होंगे अमाल देखे जाएंगे, तो वहाँ पर अमाल का इतना अजर व सवाब मिल रहा है। फिर आगे चले
तो देखा कि जन्नत में किसी के चलने की आवाज़ आ रही है। पूछा, ये किसके कदमों की आवाज़ है? कहा, आपके ग़ुलाम बिलाल के कदमों की आवाज़ है, चलता मदीने की गलियों में है, अल्लाह उसके चप्पलों की, उसके पैरों की चाप जन्नत के अंदर सुनवाते हैं। कौन सा अमल है? पूछा बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु से आने के बाद, बिलाल मैंने जन्नत में तुम्हारे कदमों की आवाज़ सुनी। तो कहा कि अल्लाह के नबी, मेरा तो कोई ख़ास अमल नहीं है, आप ही की निस्बत से मुझे जो कुछ मिला है वह आप ही की निस्बत से मिला है। कहा, करते क्या हो? कहा, वज़ू करता हूँ। फौरन वज़ू के बाद जितनी तौफीक होती है तहियतुल वज़ू नमाज़ पढ़ लेता हूँ, हमेशा बावज़ू रहता हूँ। कहा, यही अमल है जिसकी वजह से अल्लाह ताला तुम्हारे कदमों की आवाज़ आसमानों में सुना रहे हैं। एक खूबसूरत तरीन हूर को देखा, पूछा ये कौन है? कहा कि ये जन्नत में हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु की बीवी होंगी। ये महल को देखा, ये किसका महल है? फरिश्ते ने कहा, ये आपके उम्मती हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु का महल है, ऐसा मोती का महल। जन्नत में अपने ग़ुलामों के मकामात देखे, मर्तबे देखे, और देखा कि वहाँ पर खैरात और सदक़े से भी ज़्यादा सवाब खर्च के देने का है। पूछा कि खर्च का सवाब क्यों ज़्यादा है? सदक़े का, खैरात का सवाब ज़्यादा नहीं, खर्च देने का सवाब ज़्यादा है। क्योंकि आदमी जो है खैरात और सदक़ा मांगे ना मांगे देता है, लेकिन खर्च जो है आदमी ज़रूरतमंद होता है तभी आकर पूछता है, इसलिए इसके अंदर सवाब ज़्यादा रखा गया। सदक़े का सवाब, खैरात का सवाब 10 गुना है, तो खर्च देने का सवाब 18 गुना है। लेकिन आज मुआशरे के अंदर से खर्च देने का निज़ाम और ये रिवाज ख़त्म हो चुका है। एक तो लेने वालों का ना देना, दूसरा उनके ऊपर भरोसा ना करना। इसीलिए लोग कहते हैं, देकर लड़ने से बेहतर है ना देकर बुरे होना, क्योंकि माहौल ऐसा बना हुआ है। लेकर कोई ये नहीं कहता कि मुझ पर एहसान किया गया है, मैं उसका एहसान का बदला करूं और जल्द से जल्द उसको लौटा दूं। नहीं, कर्ज लेकर लोग भूल जाते हैं। कर्ज हसना, हसना किसको कहते हैं? वो कर्ज जिस पर नेकी मिलने वाली है, लेकिन लोगों ने इसका मजाक भी बना दिया। बाज़े लोग यूँ कहते हैं, भाई कर्ज हसना उसको बोलती, कर्ज ले लेना, मांगने आए तो हंसना, देना नहीं, उन्हें रोना इन्हें हंसना। अब ऐसा हो गया जिसकी वजह से लोग कर्ज देना भी छोड़ दिए। इतना बड़ा अजर, उस अजर से क्या हो गए लोग? आज महरूम हो गए। अल्लाह के नबी ने इसका सवाब बतलाया। और कर्ज लेकर कोई कर्ज ना दे, कर्ज वापस करने में टाल मटोल करे, अल्लाह के नबी ने फरमाया इसको जुल्म करने का गुनाह मिलेगा। ये जालिम है कि जुल्म कर रहा है, लेने वाले को उसका माल उसको वापस नहीं लौटा रहा है। और जितने दिन वो टाल मटोल करता रहेगा, उतने जुल्म का गुनाह उसके नामे आमाल में लिखा जाता रहेगा। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की नेमतें देखी, जन्नत की शराब, जन्नत के नेमतें, जहन जन्नत के अंदर के फल, इतने मज़े वाले फल। रिवायत में आता है, एक फल खाएगा तो आदमी 100 साल खाता रहेगा। एक फल के अंदर 70 फलों के मज़े आ रहे हैं। ये सारी नेमतें जन्नत के अंदर अल्लाह ताला ने तैयार कर रखी है। मा तश्तही अनफुसकुम, जो कुछ तुम चाहोगे तुम्हें मिलेगा जन्नत के अंदर। दिल में ख्याल आ रहा है वो चीज़ फौरन आपके सामने हाजिर होगी। आप तख्त पे लेटे हुए हैं, दिल चाह रहा है कि अंगूर खाऊं, अंगूर का खोशा सामने मुंह में आ जाएगा आपके। फल, सेब खाने को तबीयत चाह रही, वो फल आपके सामने आकर लटक जाएगा। यानी तसव्वुर होगा और वो उसके हाथ में होगा, और अल्लाह ताला उसके हाथ में सोने चांदी की छड़ियाँ दे देंगे। वो शराब की नहर जिस तरफ जाएगा, जिस तरफ छड़ी करेगा उस तरफ बहने लगेगी। दूध की नहर, शराब की नहर, शहद की नहर उसके इशारों पर बह रही होगी। एक मामूली सी जन्नती को जो जन्नत मिलेगी, ये दुनिया जितनी बड़ी है इससे 10 गुना बड़ी जन्नत उसको मिलेगी। आज हम 100 गज के प्लाट में खुश हैं, 200 गज के प्लाट में खुश हैं, भाई उसको कहते हैं, भाई तू तो कामयाब हो गया, तेरी तो बन गई। जन्नत ऐसी जगह है जिसका तसव्वुर हम नहीं कर सकते। अल्लाह के नबी ने फरमाया, किसी आँख ने उसको देखा नहीं, मंजर वैसा कोई देखा नहीं है, कान ने वैसी जन्नत के बारे में कोई तस्करा सुना नहीं है, ना किसी के दिल के अंदर ऐसा ख्याल भी नहीं आ सकता कि जन्नत ऐसी हो सकती है। लोग कह देते हैं, किसी कोई कहता है कश्मीर को जन्नत का नमूना है, कोई कहता है फलां इलाके को जन्नत का नमूना है। ये इंसान के तसव्वुरात हैं, लेकिन जन्नत इन तसव्वुरात से बहुत दूर है। वहाँ का मौज़, वहाँ का सेब, वहाँ का आम, वहाँ की चीज़ों का तस्करा हदीस पाक में आया है।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की एक एक चीज़ों को ऐसे ऐसे बताया जैसे कि सामने नज़र आ रही है। मामूली मामूली चीज़ों की अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की अजमत को बिठाया। सहाबा बैठे हुए हैं, मुल्क शाम से एक कपड़ा आया, रेशम का कपड़ा। सहाबा मोटा ढाटा पहनने वाले, मोटा ढाटा खाने वाले, तसव्वुर नहीं था कि इतना मुलायम कपड़ा भी कोई होता है। कपड़ा सामने आया तो सहाबा ने उस कपड़े को देखा, पेवंद लगे कपड़े पहनने वाले, टाट के कपड़े पहनने वाले, चमड़े के कपड़े पहनने वाले, मुलायम कपड़ा, रेशम का कपड़ा सामने आया तो हैरान हो गए, ये क्या चीज़ है, अजीब चीज़ है। कि एक सहाबी ने उसको मल के देखा, दूसरे के अंदर भी इश्तियाक हुआ, उन्होंने भी मला, तीसरे भी मला, चौथे ने भी मला। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख रहे हैं सहाबा के दिल के अंदर इस कपड़े की मोहब्बत आ रही है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को मुखातब होकर फरमाया, मना दिलु साद इब्ने उबादा फिल जन्ना अफजलु मिन हाजा। साद इब्ने उबादा एक सहाबी बैठे हुए थे, उनकी तरफ इशारा करके कहा, साद इब्ने उबादा रजी अल्लाह को जन्नत में नाक साफ करने के लिए जो कपड़ा मिलेगा इससे हजारों गुना कीमती होगा। दुनिया क्या है आखिरत के मुकाबले में? वो जन्नत अल्लाह के नबी अपनी आंखों से देखकर, आइनुल यकीन, आंखों से देखकर अपनी उम्मत को बताए हैं कि जन्नत वो नेमतों वाला घर है। ऐसी शराब नहीं कि पीकर गुड़ुम्बा रोड पे लंबा, ऐसा नहीं। वो पीने के बाद नशात में इजाफा होगा, अकल में इजाफा होगा, ताकत में इजाफा होगा, ऐसी वो शराब होगी, खालिस शराब होगी। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में उसको जिक्र किया है, ऐसी जन्नतों नेमतों की जगह जन्नत है। मा तश्तही अनफुसकुम, अल्लाह ने कुरान पाक में जिक्र किया है, परिंदों के गोश का जिक्र किया है, वहाँ की हूरों का जिक्र किया है। 70 जोड़े कपड़े पहनेंगी, उसका जिस्म नज़र आएगा, उसकी हड्डी में का गूदा नज़र आएगा, इतनी हसीन खूबसूरत। वहाँ इंसान की ज़िंदगी बुढ़ापा नहीं देखेगी, वहाँ पेशाब नहीं आएगा, पैखाना नहीं आएगा, वहाँ पर नाक में से नेट नहीं आएगा, आँख में मैल नहीं आएगा। जन्नत वो नेमतों की जगह, 33 साल की जवानी हर इंसान को देंगे, ना बुढ़ापा आएगा, ना उम्र ढलेगी, एक ही ज़िंदगी रहेगी, तंदुरुस्ती रहेगी, कभी गम नहीं आएगा, कभी परेशानी नहीं आएगी, कभी किसी किस्म का दुख नहीं होगा, कोई तकलीफ नहीं होगी, नेमत ही नेमत है। सुबह का सुहाना जो वक्त होता है फजर के बाद का, वही मौसम हमेशा रहेगा। जन्नत के तस्करे अल्लाह के नबी ने बताए, उसको हासिल करने के लिए दुनिया में भेजा गया है। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नम के मनाजिर देखे, जहन्नम के अजाबात को बताया गया नमूने के तौर पर कि मरने के बाद, क़यामत के बाद ये अजाबों से दो चार होना पड़ेगा, ये बदामालियों की वजह से। तफसील से अल्लाह के नबी ने एक एक अजाब को जहन्नम के उम्मत को बताया है कि उन अजाबात से बचो, ये दर्दनाक अजाब है। कैंसर से अगर मालूम हो जाए कैंसर है तो आदमी बेचैन हो जाता है, ये बदामाली की सज़ा, ये जहन्नम है, बेचैन नहीं है होता। क्यों यकीन नहीं, बीमारी से डर रहा है, जहन्नम से नहीं डर रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नम की सैर की। जहन्नम में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्राइल अलैहिस्सलाम सैर करा रहे हैं, देखा कि चलते चलते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मंज़र देखा कि बड़े बड़े पेट हैं, जैसे गुंबद होते हैं, कमरे होते हैं, उतने बड़े बड़े पेट हैं, और उनके पेटों के अंदर असदे हैं, सांप हैं, बिच्छू हैं, जो अंदर से उनको डस रहे हैं। पूछा जिब्राइल, ये कौन लोग हैं? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बताया, ऐ अल्लाह के नबी, आपकी उम्मत के वो लोग हैं जो सूद का पैसा खाने वाले हैं, रिश्वत का पैसा खाने वाले हैं, डंडी मार के खाने वाले हैं। उन लोगों का ये अजाब है कि क़यामत में अल्लाह इनके पेटों को बड़ा करेंगे और उनके पेटों में असदे होंगे, सांप होंगे, बिच्छू होंगे, जो अंदर से उनको डसते रहेंगे। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आगे चले तो देखा बिल्कुल नंगे हैं, उनके शर्मगाहों पर कुछ चीथड़े पड़े हुए हैं, कपड़ा पड़ा हुआ है, जहन्नम के अंगारे खा रहे हैं। पूछा ये कौन लोग हैं? कहा आपकी उम्मत के वो लोग हैं जो ज़कात अपने मालों की नहीं निकालते थे। रमज़ान आ रहा है, अपने मालों का सही सही तखमीना करना, सही सही हिसाब करना, अंदाजे से नहीं देना है, पूरा पूरा हिसाब करके देना है। ना देंगे दुनिया में भी वबाल है और आखिरत में भी वबाल है।
ये माल हमारे लिए अज़ा होगा और गले में डाला जाएगा और कब्र में से अजाब शुरू हो रहा है। वो कहेगा तू कौन है, ये क्या बला है? वो कहेगा अना कंजू का, तेरा मैं वो ख़जाना हूँ तू जो जमा करके रखता था। अना मालू का, मैं तेरा वो माल हूँ जो तिजोरियों में जमा जमा के रखता था, बैंक बैलेंस बैंक अकाउंटों में रखता था और जमा जमा के खुश होता था, गिन गिन के मज़ा आता था। वैलुल्ली कुल्ली हु मज़ा तिल्लु मज़ा अल्लज़ी जमा मालन व अददा, खुश होता था गिन गिन के। वही हूँ मैं जो आज तुझे ढसने के लिए मैं आया हूँ, जिसकी तू ज़कात नहीं निकाला करता था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आगे चले तो देखा कि जिस्म इंसानों का है और चेहरा खिंजीर का है। पूछा ये कौन है? कहा कि ये झूठी गवाही देने वाले, झूठ बोलने वाले, झूठ बात बोलकर आपस में लड़ाने वाले, शराब पीने वाले। इनका अंजाम ये है कि जिस्म इंसानों का होगा और शक्ल खिंजीर की होगी। और कुछ आगे चले तो देखा कि औरतें हैं, चीख रही हैं, लेकिन उनकी आवाज़ें इंसानों की तरह नहीं, कुत्तों के भौंकने की तरह आवाज़ें निकल रही हैं। पूछा ये कौन है? कहा ये अपने शोहरों के साथ ज़बान दराजी करने वाली, नाशुकरी करने वाली, ये वो औरतें हैं जिनको अल्लाह ताला ने अज़ाब दे रखा है। और आगे चले तो देखा कि जिन बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके खद छोटे हैं, गिड्डे किस्म के लोग हैं, और उनके ऊपर बड़ा भारी पहाड़ जैसा बोझ रखा जा रहा है। पूछा जिसको वो संभाल नहीं सक रहे, कहा ये कौन है? कहा कि आपकी उम्मत के वो लोग हैं जो तकब्बुर किया करते थे, अपने को बड़ा समझते थे, गर्दन खड़ी करके चलते थे, गर्दन अकड़ा के चलते थे कि मैं फला सेठ हूँ, मैं फला मालिक हूँ, मैं फला हूँ, मैं फला हूँ, गर्दन को अकड़ा के चलते थे। उनके लिए ये अजाब दिया गया है। और आगे चले तो देखा कि एक बहुत बड़ा जो है किसी चीज़ का बना हुआ गट्टा है, वज़नी है और कमज़ोर इंसान है, उसको अपनी पीठ पे उठाने की कोशिश करता है लेकिन वो उसकी पीठ पर नहीं आता, गिर जाता है। और कुछ चीज़ें लकड़ियाँ वगैरह उस कट्टे में जमा करता है, अकल की अलामत नहीं है कि वज़न उठ रहा नहीं, लेकिन फिर उसके अंदर और ज़्यादा वज़न डाल रहा है। तो पूछा ये कौन है? कहा ये अमानत में खयानत करने वाले। दुनिया में अमानतें इनके पास रखवाई जाती थी, राज इनके पास रखवाए जाते थे, उसको उसमें खयानत करता था, किसी की बात सुन ली अमानतन दूसरे को बयान कर देता था। इशारों की खयानतें, ज़बान की खयानतें, कानों की खयानतें, खयानत की बहुत सी किस्में हैं, माल की खयानतें, रिश्ते नातों की खयानतें, खयानत करने वालों का ये अंजाम। और अल्लाह के नबी और आगे चले तो देखा कि तन जो है कुछ मर्द औरतें हैं बिल्कुल बरहना हैं और उनके सरों पर उनकी शर्मगाहें हैं, उसके ऊपर से जो है उनकी शर्मगाहों से पीप बह रहा है जो उसी को चाट रहे हैं। कहा ये कौन है? कहा ये आपकी उम्मत के जानी मर्द और जानी औरतें हैं। और आगे चले तो देखा कि इन्हीं लोगों को एक दूसरा किस्म का अजाब कि उनके पास ताज़ा गोश है लेकिन सड़ा हुआ गोश भी रखा हुआ है, वो ताज़े गोश को नहीं खाते, सड़े हुए गोश को खाते हैं। कहा ये कौन है? ये जिना करने वाले मर्द और जिना करने वाली औरतें, हलाल रिश्ते अल्लाह ने इनको दिए थे, हलाल रास्तों को छोड़कर हराम के रास्तों की तरफ जाते थे। आज बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड का जो कल्चर है, आज हमारे नौजवान इसमें तबाह हैं। फेसबुक, व्हाट्सअप के ज़रिए, इंस्टाग्राम के ज़रिए एक दूसरे की शक्ल नहीं देखते घरों में बैठे हुए हैं लेकिन जिना के दरवाजे खुले हुए। फरमाया नौजवानों के लिए तन्हाई में फ़ोन ऐसा है जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए बंद दरवाज़ों में जुलेखा थी, हई तलक, आजा मेरे पास। आज फ़ोन का इस्तेमाल भी नौजवानों के लिए यही माना रखता है, माज़ अल्लाह कहकर फ़ोन को फेंक देना चाहिए, फ़ोन को हटा देना चाहिए कि फ़ोन का इस्तेमाल जितना है उतना ही करना चाहिए। ये गुनाह दर्दनाक गुनाह हैं जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमानों की सैर कर और इन अजाबात को देख कर रोंगटे खड़े होने वाले मनाजिर अल्लाह के नबी ने रो रो कर अपनी उम्मत को बताया। आज हमारे अंदर ना रोंगटे खड़े होते हैं ना इसकी कैफियत हमारे अंदर पैदा होती है कि ऐसे अजाबात तसव्वुर करना चाहिए। बुराई सामने आ जाए तो जहन्नम का तसव्वुर होना चाहिए। व अम्मा मन खाफ मकाम रब्बी ही व नहन नफ्स अनिल हवा फ इन्नल जन्नत ही अल मावा,
बुराई आ गई, आखिरत याद आ गई, गुराही को छोड़ दिया। अल्लाह कह रहे जन्नत में ऐसे मर्द के लिए तैयार कर रखा हूँ। एक नौजवान लड़का जाता था खिड़की से, रोज़ाना एक खूबसूरत लड़की उसको देखा करती थी। दिल में बुराई का ख्याल आया, बहाना बनाकर उसको अंदर बुलाई कि आ जाओ, कोई काम है, हमदर्दी कर लो, ज़रूरत का काम है, काम आ जाओ, तुम्हें सवाब मिलेगा। लड़का उस बहकावे में आ गया, अंदर दाखिल हुआ, दीनदार था, दरवाज़ा बंद कर दिया। अब कह रही है कि बाहर निकलोगी तो शोर मचाऊंगी और बुराई का इरादा करो तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगी। वो कह रहा कि मैं बुराई का इरादा तो नहीं कर सकता। चिराग जल रहा था, उसके ऊपर अपनी उंगली रख दिया और उंगली पे उंगली रखा है, उंगली जल रही है। ये हैरत में आ गई और घबराने लगी कि ये क्या कर रहा है, उंगली को खींच ली। कहने लगा कि मैं जहन्नम का और अपने गुनाह का एहतसाब कर रहा हूँ, मैं तुझसे गुनाह कर लूँगा और जहन्नम की आग को मैं बर्दाश्त करूँगा या नहीं, इस चिराग के ज़रिए से मैं इसको महसूस कर रहा हूँ। दिल बदल गया, दरवाज़ा खोल दिया और निकल गया। जिसको बचने का इरादा होता है गुनाह से, यूस जुलेखा 7 दरवाज़ों में बंद की थी, जब इरादा किया बचने का, निकले हैं, दरवाजे अपने आप खुले हैं। खोल देते हैं अल्लाह बचने के रास्ते, गुनाहों से बचने के रास्ते। और जो कुछ रोज़ाना, वो खबीस तरीन इंसान है जो रोज़ाना जो है बेहयाई की प्लानिंग करता हो। ऐसे भी जवान मिलते हैं, पूछते हैं, अरे मेरे पास ऐसे ख्याल आते हैं कि मैं कभी मौका मिला तो इस गुनाह से कर जाऊँ, इस गुनाह को मैं करके निकल जाऊँ, ऐसा मौका मिल जाए। ये बदतरीन दिमाग है, बदतरीन सोच है। सोच जवान की ऐसी होनी चाहिए कि अगर मैं ऐसी जगह फंस जाऊँ तो मैं ऐसे निकल जाऊँ जैसे यूसुफ निकले थे अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तो वो बहुत बड़ा वबाल है आज जो कल्चर है, आज ये इश्क के अंदर इर्तेदाद का दरवाज़ा तक खुला हुआ है। हमारी बेटियाँ, हमारी बहनें गैरों के साथ मोहब्बत के लालच में, इश्क की लालच में अपने ईमान का भी सौदा कर रही। रोज़ाना अखबारात की सुर्खियों में देखे, कोर्ट मैरिज हो रहे हैं, उसके अंदर एक दम्भी दास्तान मिलती है रोज़ाना। क्योंकि हमने अपनी बच्चियों को भी, अपने बच्चों को भी, कोई जो है उनके ऊपर हमारी निगरानी नहीं है। फ़ोन दे रहे हैं तो फ़ोन का सही इस्तेमाल, उसकी निगरानी माँ बाप की जिम्मेदारी है। यहाँ तक आया कि अगर माँ बाप बच्चे बड़े हो जाएं तो उनकी शादी कर दो, अगर वो किसी गुनाह में मुब्तला हो गए तो माँ बाप को उसका गुनाह मिलेगा। माँ बाप जिम्मेदार, निगरानी करना ज़रूरी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आगे चले तो देखा कि एक आदमी है जिसका सर कुचला जा रहा है, बड़ा सा पत्थर लाकर उसके सर पर डाला जाता है, सर बिल्कुल ज़मीन के बराबर खीमा खीमा हो जाता है, पत्थर दूर जाकर गिरता है, फिर वो पत्थर उठाकर लाता है, उस वक्त तक इसका सर जू का तू हो जाता है। पूछा कि ये क्या बला है? जिब्रील इस्लाम ने फरमाया, आपके उम्मत के बेनमाजी हैं जो अपने सर को अपने रब के सामने नहीं झुकाते। अजीम तरीन इबादत है नमाज, सर अल्लाह के सामने झुकाना, ना झुकाने की सज़ा जहन्नम के अंदर क्या मिल रही है। ये अजाबात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नम के अंदर देखे, खयानत करने वालों का, शराब पीने वालों का। और आगे चले तो देखा कि आग की कैंचियों से होंठ काटे जा रहे हैं। पूछा ये कौन लोग हैं? कहा कि वो लोग हैं जो मिंबर पर बैठकर लोगों में तफर्रुखाबाजी करते थे, लोगों को लड़ाते थे, लोगों को आपस में लड़वाते थे, इधर की उधर की लगाकर उनके लिए ये अंजाम है। अल्लाह के नबी और आगे चले तो देखा कि उनके जिस्मों का गोश्त काट कर उन्हीं को खिलाया जा रहा है। पूछा ये कौन लोग हैं? ये गीबत करने वाले हैं। गीबत संगीन अजीम तरीन गुनाह है। गीबत के बारे में फरमाया अल्लाह ताला ने, अलगीबत व अशद्द मिन अज़्ज़िना, अलगीबत व अशद्द मिन अल-क़त्ल, क़त्ल करने से बड़ा गुनाह है गीबत करना, ज़िना करने से बड़ा गुनाह। गीबत ऐसी बड़ी जो है गुनाह है, ऐसा बड़ा गुनाह है कि जब तक जिसकी गीबत ने की है उसे माफ़ी ना मांग लें, आपका गुनाह माफ़ होने वाला नहीं।
تو گناہ غیبت کرنے والوں کا انجام اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمانوں پر بلا کر بتوایا. یہ سارے عذابات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے نمونے جہنم کے اندر دیکھے. اب وہاں سے جہنم کے مناظر, جنت کے مناظر اللہ تعالیٰ نے دیکھیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھیں. اس کے بعد سدرۃ المنتہا, جہاں بیری کا درخت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا, اللہ کے نبی یہاں میری حد ہے, اس کے آگے میں نہیں چل سکتا, اس کے بعد کا ویزا میرا نہیں ہے, میں نہیں جا سکتا. اگر ایک جنبش بھی میں اس کے آگے جاؤں تو میں جل کر اللہ کی تجلیات سے خاک ہو جاؤں گا. ہمارے نبی کا مقام و مرتبہ دیکھیں, جہاں پر سب کے مقام و مرتبے حد ختم ہوتی ہے وہاں سے ہمارے نبی کی حد شروع ہوتی ہے. بیری کا درخت ہے جس کو سدرۃ المنتہا کہتے ہیں, جس کی جڑ چھٹے آسمان میں اور اس کی شاخیں ساتے آسمان میں ہیں. وہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کی اصلی حیت میں دیکھا ہے. جبرائیل علیہ السلام کا پیر ساتویں آسمان میں اور سر ساتویں آسمان میں اور پیر ساتوں زمینوں میں, اتنی بڑی شخصیت ہے. 600 پر دو پر کھولیں تو ساری دنیا ڈھک جاتی ہے. ان کی اصلی حیت میں نے دیکھا, اللہ کے نبی فرماتے ہیں, لقد رآہ نزلۃ اخرى, دوسری مرتبہ میں نے وہاں دیکھا. اللہ کے نبی چار مرتبہ جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصلی حیت میں دیکھے ہیں, اور سدرۃ المنتہا کے پاس بھی دیکھے ہیں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں, میں نے اپنی آنکھوں سے جبرائیل علیہ السلام کی قد و قامت کو, ان کے پروں کو, ان کی حیت کو دیکھا ہے. جبرائیل علیہ السلام کتنے بڑے. بیری کا جو درخت ہے جس کو سدرۃ المنتہا کہتے ہیں, لقد رآہ نزلۃ اخرى عند سدرۃ المنتہا, وہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ہے. پھر وہاں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ اس درخت کے اوپر جو تجلیات تھی کہ میں اس کو بیان نہیں کر سکتا, اللہ کے نبی فرماتے ہیں, اتنی نورانیت, اتنی تجلیات تھی کہ میں ہر پتے کے اوپر فرشتہ تھا. اس کی چمک, اس کی دمک, اس کی رنگینیاں اور وہاں کے جو نظام نورانیت تھی, اس کا تصور اور اس کو بیان کرنا میری قدرت سے باہر, اللہ کے نبی خود فرماتے ہیں. فرمایا, یہ جنکشن ہے اعمال کے آنے کا اور اللہ کے فیصلوں کے اترنے کا. اعمال ہمارے وہاں پر جاتے ہیں اور وہاں پر فیصلے تحلیل ہو کر زمین پہ اترتے ہیں. اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ یہاں پر فیصلے کے اترنے کی جگہ. میں وہاں پر بھی گیا جہاں پر جو ہے فرشتے کتاب میں لوگوں کی تقدیریں لکھ رہے تھے. اس کتاب کے پاس اس کی لکھنے کی آوازیں, تقدیریں لکھی جا رہی ہے, اس کو بھی دیکھا اور وہاں پر بھی گیا. اور اس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے جہاں تک اللہ کے نبی کو بلایا, اتنا قریب بلایا, اتنا قریب بلایا. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں اس کو بیان فرمایا سورہ نجم کے اندر, فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَى, اتنا قریب ہوئے جیسے تیر جو مارتے ہیں آپ, اس کی دونوں جو اس کی کمان ہوتی ہے جیسے اس کو ملاتے ہیں, ایک دوسرے کو مل جاتی ہے, اتنا قریب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے ہوئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جیتی جاگتی آنکھوں سے اللہ کو دیکھا ہے. جمہور اسلاف, جمہور صحابہ کا عقیدہ ہے کہ معراج میں اللہ کے نبی نے اپنی آنکھوں سے اللہ کو دیکھا ہے. رأیت ربی عز وجل, اللہ کے نبی فرماتے ہیں, میں نے اپنے نبی کو, میں نے اپنے اللہ کو, اپنے رب کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اللہ ہم سب کو بھی اللہ کا دیدار کروائے. قیامت میں جنت میں اللہ تعالیٰ کا ہر بندہ دیدار کرائے گا جو جنتی ہوگا, لیکن دنیا میں ممکن نہیں ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی کہا کہ اے اللہ تجھے دیکھنا چاہتے ہیں. اللہ نے کہا کہ اس پہاڑ پر تجلیات کو ڈالتا ہوں, اگر اس کو برداشت کرنے کی تمہاری طاقت ہے تو پھر میرا دیدار کر سکتے ہیں. تجلی ڈالی, سو بے ہوش ہو کے گر گئے, بے ہوش ہو گئے.
पहाड़ जलकर राख हो गया कोहे तूर पर। अल्लाह ताला से जो राजो नियाज की बातें थी अल्लाह ताला खुद बयान फरमाते हैं, ये मैंने अपने बंदे को जो बोलना था जो बताना था, मा औहा इला अब्दिही, जो कुछ बताना था वो मैंने बताया। और राज व नियाज की बातें, जो जो इल्म देना था अल्लाह ताला को, वो सारा उलूम अल्लाह ताला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाया। आपका मकाम, आपका मर्तबा, सब कुछ वहाँ पर आपको दिया गया, ज़मीन से उठाकर आसमानों की सैर कराई गई। और जा रहे हैं तो अल्लाह के नबी को अपनी उम्मत याद आ गई, अल्लाह मुझको तो इतना बड़ा मकाम व मर्तबा अता किया, मेरी उम्मत को भी कुछ दे दे। तो 50 नमाज़ें अल्लाह ताला ने दी, 50 नमाज़ें लेकर उतरे छठे आसमान पर, मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, मशवरा दिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने, अल्लाह के नबी मेरी उम्मत दो नहीं पढ़ती थी, बहुत ताकतवर थी लेकिन नहीं पढ़ सकी, आपकी उम्मत 50 कैसे पढ़ेगी, आप अल्लाह से जाकर इसमें कमी करवाइए, तख़फीफ़ करवाइए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के पास गए, कहा अल्लाह इसमें कुछ कमी चाहिए, 5 कम हो गई। अल्लाह चाहते तो सीधा 45 कम कर देते थे, लेकिन अल्लाह भी चाहते थे कोई ये ना कहे कि मेरा नबी मुझसे एक बार मिला है, बार बार मिलवाया, 5-5 कर्म करवाई। और मशवरा, ये एक पैगाम मिला मेराज के वाक़े से कि अगर कोई तजुर्बेकार तुम्हें मशवरा दे तो मशवरे को कबूल करना चाहिए, इसमें आपका नफ़ा होता है, तजुर्बेकार से फ़ायदा उठाना चाहिए। खुली तजारी भी वला सलील हकीमी, तजुर्बेकार से पूछना अकलमंद से नहीं पूछना, अकल वाला अपनी अकल से बोलेगा काम गलत हो जाएगा, लेकिन तजुर्बे वाले से पूछेंगे तो तजुर्बे की बुनियाद पर आपके काम सही होंगे। इमामुल अंबिया होने के बावजूद भी अपने से कम मफजूल साहब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मशवरा कबूल कर रहे हैं और मशवरा लेकर उस पर अल्लाह ताला के पास पहुँच रहे हैं। 7-8-9 मरतबा अल्लाह के पास जाना हुआ, आखिर में 5 नमाजें लेकर आए। मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर कहा कि अल्लाह के नबी ये उम्मत 5 भी नहीं पड़ेगी, और कुछ कम करवाएं। तो अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, मुझे हया आती है अल्लाह के पास बार बार जाने में, कम करवाने में, मैं नहीं जाऊँगा, जो मिला है कहीं ऐसा ना हो कि 5-5 कम हो रही है, ये भी 5 ख़त्म हो जाए। 5 नमाजें लेकर आए। तो उलमा ने लिखा है कि हया, अल्लाह से हया बंदे को करना चाहिए, गुनाह करते हुए हया, बदनजरी करते हुए हया, नमाज छोड़ते हुए हया, सूद खाते हुए हया, किसी पर जुल्म करते हुए हया, किसी की बेटी बहू को सताते हुए हया, माँ बाप को रुलाते हुए हया, इंसान को हया आना चाहिए। इज़ा फातकल हया फ़फ़ाल माशीत, जिसके अंदर हया नहीं है वो उसके अंदर कुछ भी नहीं है, बेहया, बेहया के अंदर कुछ भी नहीं होता। हया इंसान का वो गहना है जिससे आदमी कामयाबी और तरक्की की तरफ जाता है। गर्द अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 5 नमाज़ें लेकर आए, आसमानों से उतर के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो जिस कमरे से निकले थे उस दरवाज़े की कुंडी हिल रही थी, बिस्तर से उठे थे बिस्तर गर्म था, वज़ू किया हुआ पानी अभी बह रहा था। इतनी देर में इतना बड़ा सफ़र, इतने बड़े वाक़यात रुनुमा हुए। सिर्फ मक्के से बैतुल मक़दिस का जो सफ़र होता है वो 2 महीने का सफ़र, ऊँट पे आदमी सवारी करे, घोड़े पे सवारी करे, 2 महीने लगते हैं। सेकंडों में घंटी हिल रही है, दरवाज़े की कुंडी हिल रही है, पानी बह रहा है, बिस्तर गर्म है, लैला मुख्तसर से वक्त में अल्लाह ताला ने आसमानों की सैर करवाई, निज़ाम आलम को मौकूफ़ कर दिया, सूरज को, चांद को, दिन को, सारे निज़ाम को अल्लाह ताला ने रोक दिया। जैसे आप घड़ी को रोक देते हैं तो कांटा आगे नहीं बढ़ता, दुनिया की निज़ाम को अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोक दिया। जितना बड़ा सफ़र, इतना बड़ा वक्त, अल्लाह ताला ने लोगों को सुलवाया, अल्लाह के नबी को रात में मेराज करवाई। इस मेराज के वाक़े से उलमा ने कहा कि सफ़र रात में करवाया तो सफ़र भी रात ही में करना चाहिए, अरबों का भी मामूल रात में सफ़र करने का है, क्योंकि रात में ज़मीन को लपेटा जाता है, फासले कम हो जाते हैं, फरिश्ते लपेट देते हैं, सफ़र जल्दी तय हो जाता है,
رات کا سفر دن کے مقابلے میں، اسی لیے رات میں سفر کروایا گیا، اور رات کا کچھ حصہ اللہ کو دینا چاہیے. معراج کب ہوئی؟ رات میں ہوئی. تو رات میں اللہ کے پاس پہنچنا، اللہ سے راز و نیاز کرنا، دو رکعت نماز پڑھیں گے اللہ سے قرب بندے کا ہو جائے گا. ملتے رات میں اللہ ضیا، بندہ اللہ تو ہر وقت میں ملتے ہیں، لیکن بندے کے قریب اللہ جو ہوتے ہیں وہ رات کی، رات کے حصے میں، رات کی تاریکی میں، رات کے اندھیرے میں اللہ بندے کے قریب ہوتے ہیں. معراج کا واقعہ سے ایک پیغام یہ بھی ملتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوٹ کر آئے تو یہ سارا نظام دنیا کا جوں کا توں تھا. فجر کی نماز آپ نے بیت اللہ میں پڑھی، اور پڑھ کر آپ نے اعلان کیا کہ رات میں میں نے معراج کا سفر کیا ہے، اور یہ چیزیں دیکھی ہے. تو جو نئے نئے مسلمان ہوئے تھے وہ مرتد ہو گئے ہیں، ابھی ان کے سینے میں ایمان جمع نہیں ہوا تھا. یہ دیکھ کر ابو جہل کو اور بڑے بڑے مشرکینوں کے سرداروں کو موقع ملا کہ اب مسلمانوں کو گمراہ کریں گے، کہ ایسا عقلوں میں نہ آنے والا واقعہ، عقلیں قبول نہیں کر سکتی اس واقعے کو، اس کے ذریعے سے ہم لوگوں کو بہکائیں گے. غرض بعض لوگ بہ گئے، بعضوں نے نہیں بہکے، جو ایمان جن کا مضبوط تھا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس یہ ابو جہل آیا اور آ کے کہنے لگا کہ ایک شخص کہتا ہے کہ میں آسمانوں پر گیا، بیت المقدس گیا، وہاں سے آسمانوں پہ گیا، جنت کی سیر ہوئی، جہنم کی سیر ہوئی، اللہ سے ملا، پھر لوٹ کے آیا تو کنڈی ہل رہی تھی، پانی بہہ رہا تھا اور بستر گرم تھا. کیا یہ تصور ہو سکتا ہے؟ تو جو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا، کون کہتا ہے؟ وہی کہتا ہے جس پہ تم ایمان لاتے ہو. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مسکرا کے کہنے لگے، یہ تو کوئی معمولی بات نہیں، اس سے پہلے ہم وہ باتوں کو جانتے ہیں جو آسمانوں سے اللہ کا کلام آتا ہے، جو جبرائیل لے کے آتے ہیں، یہ تو کوئی معمولی بات ہے، ہم اس واقعے پہ ایمان لے کر آتے ہیں. تو فرماتی ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا، اس واقعے کے بعد میرے والد کا نام ابو بکر کے ساتھ صدیق لگ گیا. یہ صدیق جب بھی نام لیا جائے گا ساتھ میں صدیق کا لقب ضرور لگے گا. تو اس واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ ہدایت جو ہے معجزات کے اندر نہیں ہے، ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے. معجزہ دیکھ کر بھی لوگ ایمان نہیں لائیں گے، اللہ جس کو ہدایت دیں گے وہی ہدایت پانے والا ہوگا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ آسمانوں کی سیر کیے، اور ایک اہم ترین عمل، افضل ترین عمل نماز کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے تحفہ ہمیں لا کر دیا. یہ مومن کی معراج ہے، الصلاۃ معراج المومن، یہ مومن کی معراج اس کو بتلایا، جو ہے مسلمان کی، مومن کی بلندی کی چیز اس کو بتلایا. قرۃ عینی فی الصلاۃ، اللہ کے نبی نے فرمایا میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے. نماز اہم ترین عمل ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا جیسے انسان کے جسم کے اندر سر ہوتا ہے، ویسے ہی نماز کا مقام اس دین کے اندر ہے. بغیر سر کا انسان نہیں ہوتا، بغیر نماز کے دین نہیں ہوتا. فرمایا کہ کسی کی ایک نماز فوت ہو گئی، ایک نماز فوت ہو گئی، وتیرا مالہ و اہلہ، وہ ایسا ہے جیسے کہ اس کا سب کچھ ختم ہو گیا. مال تھا، فیکٹریاں تھیں، بیوی بچے تھے، خاندان قبیلہ تھا، مال ختم ہو گیا، بیوی بچے مر گئے، خاندان تباہ ہو گیا، اب کچھ بھی اس کے پاس نہیں ہے، پوری جائیداد ختم ہو گئی، اکیلا کھڑا ہوا ہے، کتنا بڑا نقصان ہے. فرمایا ایک نماز کا چھوڑنا اس سے بھی بڑا نقصان ہے، اس سے بھی بڑا نقصان ہے. کوئی ایک نماز کو چھوڑ دیتا ہے، جہنم کے دروازے پر اس کا نام لکھا جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعیدیں بتلائی، جو نماز کو چھوڑتا ہے قبر سے اس کو عذاب شروع ہو جاتا ہے. فجر چھوڑتا ہے تو فجر سے ظہر تک اسدہ مارتے رہتا ہے، ظہر چھوڑتا ہے ظہر سے عصر تک مارتا ہے، عصر چھوڑتا ہے عصر سے مغرب تک، مغرب چھوڑتا ہے مغرب سے عشاء تک، عشاء چھوڑتا ہے عشاء سے فجر تک. فرشتہ جو ہے اسدہ قبر میں مارتا ہے، ایک مرتبہ وہ ڈھستا ہے 70 ہاتھ زمین میں دھس جاتا ہے، جہاں وہ پھنکار مار دے وہاں پر قیامت تک گھاس نہ اگے اس کے زہر کی وجہ سے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کبھی نماز نہیں چھوڑی، صحابہ نے کبھی نماز نہیں چھوڑی. اگر کسی کی نماز قضا ہوتی تو اس کو منافق کہا جاتا تھا. آج ہم ہزاروں نمازیں چھوڑتے ہیں لیکن کبھی پیشانیوں پہ بل نہیں آتے. میری اس نماز کے چھوڑنے پر خبر میں مجھے اژدھا ڈھسے گا، مجھ کو اس کا احساس نہیں ہے.
नरम बिस्तर पर बीवी पहलू में सोती है, उठ के नमाज को आता है, बीवी को नहीं जगाता। वो नरम बिस्तर पे नहीं सो रही, वो अंगारों पे सो रही है। बच्चों को देख रहा है कि घर में सो रहे हैं, लेकिन उनकी नींद इसको महबूब है। बच्चों की नींद ख़राब हो जाएगी, वो आज देख रहा है बिस्तर पे, लेकिन खबर के अंदर अंगारों पे सो रहा है, जहन्नम के अंगारों पे सो रहा है। अल्लाह के कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया, कु अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, अपने अहलो अयाल को जहन्नम की आग से बचाओ। ये जिम्मेदारी है हमारी। नमाज अजीम तरीन अमल है, ये तोहफा है। कोई तोहफा दे दे तो हम उसको कितनी मोहब्बत से रखते हैं। शोहर का तोहफा बीवी उठा के रखती है, भाई का तोहफा भाई उठा के रखता है, बहन का तोहफा बहन भाई उठा के रखता है, उस्ताद का तोहफा शागिर ज़िंदगी भर उठा के रखता है। मेरे उस्ताद ने ये दिए, ज़िंदगी भर देख देख के खुश होता है। उस तोहफे की हमें कदर नहीं जो तोहफा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह से मांग कर लेकर आए, उस तोहफे की कोई कदर नहीं। उससे बड़ा तोहफा क्या हो सकता है? दुनिया के सारे देने वाले लोगों से ज़्यादा और उनके मिलने वाले तोहफे से ज़्यादा कीमती जो कीमती तोहफा है वो नमाज है। सहाबा हर हाल में वस्तईनू बिसब्र वस्सला, परेशानी आई नमाज, खुशी आ गई नमाज, बीमारी आ गई नमाज। नमाज वो अजीम तरीन अमल है। सहाबा फरमाते हैं कि जब हमें नमाज का हुक्म मिला तो हम खुश हो गए, चलो अल्लाह से मिलने, अल्लाह से लेने का ज़रिया बन गया, अल्लाह से लेने का ज़रिया हमें मिल गया। नमाज पढ़ते थे, अपने मसाइल को हल करते थे, आदत तो बनाई नमाज पढ़ के अल्लाह से मसले हल कराने की। सहाबा के हज़ारों वाक़ियात हैं, नमाज पे उनको क्या क्या मिला। मुर्दे में जान आ गई, नमाज पढ़ के माँ दुआ कर रही है बेटे के लिए, मेरा इकलौता बेटा है, अगर ये मर गया तो ये लात उज़्ज़ा की जो है तो जो मुझ पर बोहतान लगाएंगे कि मेरे खुदाओं ने, हमारे खुदाओं ने तेरे बेटे को मार दिया। अल्लाह कहीं ऐसा ना हो कि दूसरों का ईमान डगमगा जाए, तू ही ज़िंदा करने वाला है क़ियामत में, आज भी तू ज़िंदा कर सकता है। उठा के माँ दुआ कर रही है, बच्चे में जान पड़ जाती है। आज हम दुआ के ज़रिए से सर का दर्द कम करने को तैयार नहीं है। सर में दर्द है तो हम गोली की तरफ जहन जाता है, कभी नमाज की तरफ नहीं जाता। चक्की चल रही है अपने आप, घर में फाका है, साहबी मस्जिद नबी में जाके नमाज पढ़ते हैं, घर आ रहे हैं तो देखें कि चक्की चल रही है, आटा निकल रहा है, उठा के देखते हैं तो वो चक्की चलना बंद हो जाती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये आटा क़ियामत तक निकलता अगर तुम इस चक्की के पार्ट को ना उठाते, तुम्हारी दो रकात ने अल्लाह से मदद को उतरवाया था। इस्तिंजा के लिए एक साहबी गए हैं, दो रकात नमाज पढ़ते हैं, घर में फाका है, पेशाब आ गया, रास्ते में चले गए कहीं झाड़ी में बैठे हुए हैं, एक चूहा निकल के आया, उसको उन्होंने पकड़ लिया, उसके ऊपर कोई ढक्कन डाल दिया, मूस दिया, तो दूसरा चूहा आया, पैरों को उठा के कह रहा है कि मेरे साथी को छोड़ दो। आपने नहीं छोड़ा तो एक सोने का सिक्का लाकर पैरों में डाला, फिर भी नहीं छोड़ा, दूसरा लाया, तीसरा लाया, 17 अशरफियाँ सोने की लेकर आया, उसको छोड़ दिया तो वो चला गया। अल्लाह के नबी को उससे फरमाया कि इस तरीके से मामला हुआ है, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया तुम्हारी नमाज ने अल्लाह ताला आसमानों से दो फरिश्तों को तुम्हारी रोज़ी उतरवाने के लिए भेजा है, ये नमाज है। एक सहाबी हैं अनस रज़ी अल्लाह अन्हु, बाग में पानी नहीं उतरता, नहीं गिरता, फसल सूख रही है, ग़ुलाम से कह रहे हैं कि मैं दो रकात नमाज़ पढ़कर अल्लाह से दुआ मांगूंगा। दो रकात नमाज़ पढ़ के दुआ मांगते हैं, बादल आता है, बाग पे पानी बरसता है। है दुनिया में कोई ताकत बारिश को बरसा दे? दो रकात नमाज़ बारिश बरसा सकती है। दुनिया की सारी साइंस टेक्नोलॉजी मिलकर बादल से बारिश को नहीं बरसा सकती, मोमिन की दो रकात नमाज़ें दुनिया के निज़ाम को बदल सकती है। आज हम पर हालात क्यों आए हैं? क्यों मस्जिदें टूट रही हैं? मस्जिदों पर क्यों मुकदमे आ रहे हैं? हमारी बेनमाजी बनने के नतीजे में, हमारे दीन से दूरी होने के नतीजे में मस्जिद टूट गई, वो बुतकदा बन गया, उसके ज़िम्मेदार हमारा, हमारी बेनमाजी है जो हम नमाज नहीं पढ़कर मस्जिद को वीरान किए। आज ज्ञान व्यापी है तो कल जामा मस्जिद दिल्ली है, ये एक एक मस्जिद का जो है उन्होंने एक शेड्यूल बनाया हुआ है। आज भी हम जो है इन हालात में नमाज की तरफ आने के लिए तैयार नहीं। सहाबा तीर पे तीर लग रहे हैं लेकिन नमाज में ऐसा इन्हेमाक है कि जो है नमाज में ख्याल किसी चीज़ का नहीं। मच्छर मक्खी आज हमें नमाज पढ़ने नहीं देते।
حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ران میں تیر لگا ہے، نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، تکلیف سے آپ بلبلا اٹھتے ہیں، نماز میں کھڑے ہیں، کہا کہ یہ نماز کی حالت میں ان کو نکالا جائے، تیر کھینچ کر ران سے نکالا گیا، اور نماز فارغ ہو کے آپ پلٹ کر دیکھا لوگ جمع ہیں، تو لوگوں سے کہنے لگے کیا میرا تیر نکالنے کے لیے تم آئے ہو؟ کہا کہ وہ تو ہم نے نکال ہی لیا، کہا مجھے تو نماز میں پتہ ہی نہیں چلا۔ آج ہمارے پیر درد کرتے ہیں، مچھر مکھی نماز پڑھنے نہیں دیتے۔ امام زین العابدین حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کے بیٹے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، سردی کا زمانہ ہے، جھوپڑی ہے، انگیٹی سلگی ہوئی ہے جس میں کوئلے رکھے جاتے ہیں، رات کی تاریکی میں نماز کی نیت باندھے ہیں، ہوا کا جھونکا آیا، آپ نماز میں مشغول ہیں، چنگاری اڑی، چھت کو لگ گئی، چھت جلنے لگی، دیواریں جل گئی، سامان جل گیا، مسلح جلنے لگا، آپ نماز میں مشغول ہیں، لوگ جمع ہو گئے، پانی ڈال رہے ہیں، دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں امام صاحب دروازہ کھولو، لیکن اندر سے کوئی آواز نہیں۔ لوگوں نے دروازہ توڑا تو دیکھا جل مسلح جل رہا ہے، چھت جو ہے جل جل کے ان کے اطراف میں گر رہی ہے، لیکن یہ مشغول نماز کے اندر ہیں۔ نماز سے فارغ ہوئے اطمینان سے لوگوں نے پوچھا کہ آپ کو احساس نہیں ہوا کہ سامان جل گیا، چھت جل گئی، مسلح جل گیا، پورا گھر جل گیا، لیکن آپ نماز میں مشغول ہیں؟ تو فرمانے لگے اے لوگوں، اس آگ سے کیا ڈرنا جس آگ کو لوگ بجھا دیں، پانی بجھا دیں، میں اس آگ کو بجھانے میں لگا ہوا تھا جس کو اللہ کے علاوہ کوئی نہیں بجھا سکتا، وہ جہنم کی آگ، میرا دل اس طرف تھا، اس لیے دنیا کی آگ کا کوئی احساس مجھے نہیں ہوا۔ ایسی بھی نمازیں پڑھی پڑھنے والوں نے۔ تو میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، معراج کا پیغام کیا ہے؟ اس پیغام کو ہم سمجھیں۔ یہ پیغام یہی ہے کہ ہر پریشانی کے بعد اللہ بلندی عطا فرماتے ہیں، تکالیف کے بعد آسانی آتی ہیں، آسمانوں کی سیر کروا کر اللہ تعالیٰ نے جو ہے کہ لوگوں نے اقتدا نہیں کیا آپ کی، تو اللہ نے انبیاء سے اقتدا کروائی کہ اے نبی آپ غم نہ کریں، دل چھوٹا نہ کریں، آپ تو امام الانبیاء ہیں، یہ لوگ آپ کی اقتداء نہیں کرتے، یہ لوگ آپ کو اپنے گھر سے، اپنے ملک سے نکال رہے ہیں، میں زمین سے آپ کو نکال رہے ہیں، میں آسمانوں کی آپ کو سیر کراتا ہوں۔ بڑی حکمتیں علماء اکرام نے بیان کی، بڑا پیغام اس معراج کے ذریعے سے امت کو بتایا کہ اس معراج کے پیغام کو ہم سمجھنے والے بنیں کہ کیا پیغام ہے۔ تکالیف دائی جو ہوتا ہے وہ جم کے چلتا ہے، دین کی بات کو لوگوں میں بیان کرتا ہے، حالات سے ڈرتا نہیں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ اس کو بلندیاں عطا فرماتے ہیں۔ بہت سی حکمتیں علماء نے بیان کی۔ عیسائیوں کا ایک عقیدہ کہ ہمارے نبی آسمان پہ، تمہارے نبی زمین پہ، ان کے زام باطل کو اللہ تعالیٰ توڑنے کے لیے کہ تمہارا نبی تیسرے آسمان پہ ہے تو محمد الرسول اللہ ساتوں آسمان سے اوپر، سدرت المنتہا سے اوپر، جنت الماوا سے اوپر، جنت الفردوس جس پہ اللہ کے عرش کا سایہ پڑتا ہے، جنت کا سب سے عظیم ترین حصہ جو ہے وہ جنت الفردوس ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جب بھی تم جنت کو مانگو تو جنت الفردوس کو مانگا کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر امتیں دیکھی، کسی امت کے ایک فرد ہیں، دو فرد ہیں، کسی کے دس ہیں، کسی کے سو ہیں، کسی کے سینکڑوں ہیں، اپنی امت کو دیکھا کہ ہر طرف پھیلی ہوئی ہے۔ پوچھا اللہ یہ کس کی امت ہے؟ کہا کہ یہ آپ کی امت ہے۔ اللہ کے نبی کو بڑی خوشی ہوئی کہ ہر طرف امت ہی امت نظر آ رہی۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اس تمہاری امت میں سے 70,000 بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ وہ کون لوگ ہوں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ وہ چار لوگ ہوں گے، چار کام کرنے والے، جن کا حساب و کتاب نہیں ہوگا، بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں گے۔ حساب کتاب نہ ہونا بہت بڑا کام ہے، دیکھ کے جاؤ، میں تم جاؤ میاں، آدمی خوشی سے جاتا ہے، مجھ کو پوچھے نہیں، ٹریفک پولیس کوئی پکڑ لیتا ہے آدمی کانپنے لگتا ہے، وہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے، کسی کو چھوڑ دے تم جاؤ، خوشی میں چلے جاتا ہے۔ حساب کتاب کے بغیر جنت میں جا رہا کتنا خوش نصیب ہوگا۔ کہا کہ وہ جو داغ کر علاج نہ کرتا ہوں، جسم کو داغ کر علاج کرتے تھے پہلے زمانے میں، داغ کر علاج نہ کرنا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جسم کو داغنا نہیں ہے۔ دوسرا منتر انتر پڑھوانا، لوگ جا کے پڑھاتے ہیں عاملوں کے پاس، جادوگروں کے پاس، اور نیک فال لینا، برا فال لینا،
बदफाली लेना, ऐसे लोग जन्नत में नहीं जाएंगे बगैर हिसाब व किताब के। आज उम्मत के अंदर ये रिवाज आम है, सामने से बिल्ली गई तो रास्ता बदल के जा रहे हैं, घर पे आके कौवा पुकारा तो मेहमान है समझ रहे हैं, हाथ खुजाया तो पैसे आते बोल रहे, पैर खुजाया तो सफ़र करते बोल रहे, पीठ खुजाई तो जूते पड़ते समझ रहे। ये सारी चीज़ें वाहियात हैं, इसका कोई ताल्लुक नहीं। अल्लाह की ज़ात पर ईमान रखना है। घर में आ गई बीबी, बच्ची को निकाह करके लेकर आए, घर में कोई हादसा हो गया, अब उसको टोक रहे हैं कि तू बहुत बड़ी बला है, तू खा गई, उन्हें क्या खाएंगी, खाना ही खाने वाली है उन्हें, इंसानों को थोड़ी खाने वाली है ये, किसी के तसव्वुर इंसान ये भाई, ऐसे लोग जन्नत में जाने वाले नहीं हैं। अल्लाह पर तवक्कुल करने वाले लोग होंगे, बदफाली लेने वाले, दाग कर इलाज करने वाले, जादू मंत्र पढ़वाने वाले, ऐसे लोग जिनका हिसाब व किताब के बगैर जन्नत में नहीं जाएंगे, इनका तो सख्त हिसाब होगा। अल्लाह के नबी ने चार लोगों को ख़ास तौर पर बतलाया, ऐसे लोग बग़ैर हिसाब के जन्नत में जाने वाले नहीं, इनका कड़ा हिसाब होने वाला है। गर्ज़ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पैगाम उम्मत को दिया, फिर आपने, आपके ऊपर बहुत सी आजमाइशें आई, मानने वाले माने, ना मानने वालों ने मजाक उड़ाया, आपसे सख्त से सख्त सवालात किए गए, कहा तुम बैतुल मक़दिस कभी देखे नहीं, तो फिर जो है बैतुल मक़दिस गए हैं तो बताओ उसकी खिड़कियाँ कितने हैं, दरवाजे कितने हैं, सीढ़ियाँ कितनी हैं, मेहराबें कितनी हैं, मीनार कितने हैं। आदमी को खुद अपने घर की सीढ़ियों का पता नहीं लगता, सारा ज़िंदगी भर रह कर भी, अब मजमे से पूछे किसी से घर की कितनी सीढ़ियाँ, कोई नहीं बताता, घर में कितनी प्लेटें हैं, रोज़ाना खाता है प्लेट पता नहीं चलता, चमचे कितने हैं किसी को नहीं मालूम। अब बैतुल मक़दिस इतना बड़ा है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशरिकीन मक्का पूछ रहे हैं खिड़कियाँ बताओ, दरवाज़े बताओ, सीढ़ियाँ कितनी हैं बताओ। अल्लाह के नबी फरमाते हैं मैं बड़ा परेशान हुआ, फिर अल्लाह ताला ने सारे पर्दों को हटाया, बैतुल मक़दिस को मेरे सामने कर दिया, मैं एक एक चीज़ को गिनता था और बताता था, गिनता था मैं बताता था। ये सारी आजमाइशें अल्लाह ताला को, अल्लाह ताला ने नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आजमाया, और हर आजमाइश में अल्लाह के नबी कामयाब हुए, और मेराज का जो वाकया, अजीम तरीन नूरानी सफ़र, रूहानी सफ़र, मेराज का सफ़र जो अल्लाह ताला ने आसमानों पे कराया, इसको ना मानने वाला मुल्हिद है, काफिर है। कोई कहे कि ख्वाब में हुआ वो भी काफिर हो जाता है, बेअब्दी ही अपनी ज़ात के साथ, जिस्म के साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों पर गए हैं, ख्वाब में वाकया नहीं हुआ है, जीती जागती जिस्म के साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों की सैर किए हैं। इस पर ईमान लाना है, ये मेराज का वाकया, इससे पैगाम यही मिलता कि नमाज का अहतमाम करें, और जो अजाबात से बताए गए हैं उन अजाबात से हमको बचना है, बचने की क्या क्या तदबीरें अल्लाह के नबी ने बताई, उन अजाबात का एहसास हमारे अंदर होना है। बैतुल हराम से डायरेक्ट आसमानों की सैर हो सकती थी, बैतुल मक़दिस को क्यों ले जाया गया, ये बताने के लिए कि ये मस्जिद है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों का बैतुल मक़दिस से ताल्लुक बताया, अल्लाह के नबी को वहाँ ले जाकर इमामत करवा कर मुसलमानों को बताया, उसकी अजमत को बताया। बैतुल्ला मस्जिद नबवी और बैतुल मक़दिस ये अजीम तरीन मुक़द्दस मुकामात मुसलमानों के। आज यहूदी इसके ऊपर गासिब होने चाह रहे हैं, हैकल सुलेमानी का नाम उसको दिया जा रहा है कि यहाँ पर महल था सुलेमान अलैहिस्सलाम का, तोड़कर जो है मस्जिद बनाई गई, जैसे आज यहाँ के काफिर कह रहे हैं वो यहूदी भी वही कह रहे हैं। सबसे पहले बैतुल्ला बना, उसके बाद कोई मस्जिद बनी है तो बैतुल मक़दिस बनी है। इससे मुसलमानों का ख़ास ताल्लुक है, ये क़िबले अव्वल है मुसलमानों का। इसकी वजह से हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने वो यहूदियों से फतह करके मुसलमानों के हाथ में दिया था। आज मुसलमान कौम मुल्कें उससे गाफिल हैं, आज उसकी अजमत हमारे दिलों से निकल चुकी है, उसकी अहमियत और इफादियत कि आज सारे आलम के अंदर मुसलमान तमाशा बन के उसको देख रहे हैं, जहाँ पर वो मज़बूत ईमान वाले फ़लस्तीनी आज लड़ रहे हैं। वो अल्लाह का घर है, वो क़िबले अव्वल है, जहाँ पर हमारे नबी ने अपने नबियों की इमामत करवाई है, वो कितना बड़ा अजीम तरीन जो है मुक़द्दस मुक़ाम और वो मस्जिद है। हमारा ताल्लुक़ क़िबले अव्वल से होना चाहिए,
और उसकी अजमत के लिए और वहाँ के मुसलमानों के लिए जब भी हाथ उठे दुआ करना चाहिए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पैगाम मेराज के ज़रिए से दिया कि हम नमाज कभी ज़िंदगी में ना छोड़ें, कभी नमाज ना छोड़ें। नमाज मोमिन के लिए ज़रूरी अमल है, अहम तरीन अमल है। क़यामत में सबसे पहली चीज़ जो पूछी जाएगी वो नमाज के बारे में सवाल होगा। जन्नती जन्नत में होंगे, जहन्नमी जहन्नम में होंगे, लोग एक दूसरे को ढूंढेंगे। भाई ढूंढ रहा है भाई को, जन्नत में नहीं मिलेगा। माँ बेटे को ढूंढेगी, बेटा माँ को ढूंढेगा, बाप बेटे को ढूंढेगा, रिश्तेदार रिश्तेदार को, पड़ोसी पड़ोसी को जन्नत में ढूंढ रहा है लेकिन नहीं मिलेगा। तो पूछेगा, अल्लाह मेरा भाई नज़र नहीं आता, मेरा रिश्तेदार नज़र नहीं आता, मेरा मुसल्ली नज़र नहीं आता, मेरा इमाम नज़र नहीं आता, मेरा खालू मेरा फूफा नज़र नहीं आता। तो वहाँ पर पूछेंगे अल्लाह से, तो अल्लाह कहेंगे, क्या कहेंगे? कुरान पाक में अल्लाह ताला ने उस मंज़र को खींचा है, मा सलककुम फी सकर फी जन्नती यतसाअलूना अनिल मुजरिमीन। जन्नती देखेंगे जहन्नम में है, वो भी जहन्नम में नज़र आएंगे, दूर से देखेंगे, अरे क्या हुआ तुम जहन्नम में क्यों चले गए, हमारे साथ रहते थे, उठते थे, बैठते थे। तो वो क्या जवाब देंगे? जहन्नम से जवाब दे रहे, लम नकू मिनल मुसल्लीन, हमारा सबसे पहला जुर्म, सबसे बड़ा जुर्म, बड़ी खता, हम नमाज नहीं पढ़ा करते थे। जहन्नम के दरवाजे से बोलेंगे जन्नतियों को, तुम क्यों गए जहन्नम में, लम नकू मिनल मुसल्लीन, सबसे बड़ा जुर्म ये था कि हम नमाज नहीं पढ़ते थे। इसलिए नमाज मेरे भाइयों बुज़ुर्गों दोस्तों अजीम तरीन अमल है। नमाज मोमिन की बुनियाद है, इस्लाम का फाउंडेशन है ये। अगर ये फाउंडेशन मजबूत नहीं तो फिर हमारी इस्लाम की इमारत मजबूत नहीं है। तो ये रात, इस रात की अजमत को अहमियत को समझना चाहिए, लेकिन इस रात के अंदर कोई इबादत नहीं है, इस रात में कोई मखसूस इबादत नहीं है। पांच नबवी नबुवत मिलने के 5 साल के बाद जो है नमाज फ़र्ज हुई एक रिवायत में। उसके बाद अल्लाह के नबी 18 साल दुनिया में बहयात रहे, लेकिन शब मेराज 18 मरतबा आई, एक कौल के मुताबिक 12 मरतबा आई, लेकिन इस रात में कोई इबादत का मामूल नहीं था, ना रोज़ा रखने का कोई मामूल था, कोई नमाज किसी किस्म की पढ़ने का मामूल नहीं था। आज लोग बहुत से चीज़ें बना लिए हैं, हज़ारी नमाज करते, एक नमाज पढ़ लिए तो 1000 नमाज़ों का सवाब मिल जाता करते। अजीब अजीब लोगों की कौन सी किताबों में लाते हैं ये चीज़ें पता नहीं है। एक रोज़ा रखने का सवाब 1000 रोज़ों के बराबर, अजीब और गरीब बातें लोगों में फैलाते हैं। ये सब बिदआत है, गुनाह की चीज़ें हैं। इस रात में कोई इबादत नहीं, आम रातों की तरह ये भी एक रात है। सिर्फ वाकया रुनुमा हुआ, इतना अजीम तरीन जिस पे ईमान लाना हमारा ज़रूरी है। अल्लाह के नबी जिन चीज़ों को बताए उसके ऊपर अमल करना ज़रूरी है। उसके अलावा इस रात में जागना, किसी किस्म की इबादत करना या रोज़ा रखना कहीं से साबित नहीं है। ये सब बिदात है, गुनाह के काम है। अब लोग बोलेंगे भाई नमाज़ पढ़ना और रोज़ा रखना कोई गुनाह होता? अजीब सवाल लोग करते हैं। अब भाई हम क्या शराब पी रहे, हम क्या जिना कर रहे, डाका डाल रहे, रोज़ा रख रहे, नमाज ही पढ़ रहे? अब भाई तो नमाज 3 रकात मगरिब के बजाय 4 रकात पढ़, लोग क्या बोलेंगे? अब भाई 1 रकात बढ़ा दी है आप, क्या गलती की है? 3 के बजाय 4 पढ़े, आपकी नमाज होगी? नहीं होगी। क्यों? अल्लाह के हुक्म के खिलाफ, नबी के तरीक़े के खिलाफ है। तो इसमें अल्लाह का हुक्म नहीं है, नबी का तरीक़ा नहीं है, ये अपनी मर्ज़ी से तुमने दीन के अंदर इजाफा किया है। अल्लाह पर भी बोहतान है, नबी पर भी बोहतान है कि नबी को दीन मालूम नहीं था, हमको मालूम है। इतना बड़ा बोहतान, इसी को बिदात कहते हैं। दीन के अंदर अपनी तरफ से नई चीज़ों को, अगरचे वो नेकी का काम क्यों ना हो, मुसलमान अल्लाह के हुक्म के ताबे, नबी के तरीक़े के ताबे, इसी का नाम मुसलमानी है। ताबेदारी का नाम ईमान है, अपने अकल से दीन का काम करने का नाम नहीं है। इसीलिए जितने भी आज खुराफात हैं वो 11वीं की शक्ल में, चिल्ले वो चहलुम की शक्ल में, 10वें की शक्ल में, जितने भी खुराफात हैं ये अपनी तरफ से बनाए हुए हैं।
उर्स की शक्ल में क्या क्या चीज़ें आज उम्मत कर रही है जिसका दीन से कोई ताल्लुक नहीं। दीन बनाकर दीन का काम करना ये बिदअत है और बिदअती को कभी तौफीक तौबा की नहीं मिलती, इसी हालत में मर जाता है। गुनाह ही इसको नहीं समझ रहा, गुनाह के काम को दीन समझ रहा है, तो उसको गुनाह नहीं समझेगा तो उसको तौफीक कैसे मिलेंगी, ये बिदअत है। इसलिए हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु मदीने में हज़रत उमर के ज़माने में 27वीं रजब को लोगों ने रोज़ा रखा, आपको मालूम हुआ तो आप बेचैन होकर घर से बाहर निकले और मदीने के हर हर घर जाते थे और बाहर बुलाते थे और कहते थे कि रोज़ा है, नहीं कहता कि मैं नहीं हूँ, तो आप अपने अपने हाथ से उसको लुकमा खिलाते थे, खिला के कहते थे कि रोज़ा इबादत नहीं है, रोज़ा ये अल्लाह के नबी का अमल नहीं है, अपने हाथों से खिलाते थे या अपने सामने खाते थे तब जाकर आपको इत्मीनान होता था। इस तरीके से हज़रत उमर ने बिदात का खला कमा किया है, बिदात को उम्मत से निकाला है, इसलिए कोई इबादत नहीं है। घर की औरतों को भी बताएं, खुद भी जहनों के अंदर बिठा लें कि शबे मेराज में कोई ऐसा अमल नहीं है। इसी महीने के अंदर इतने खुराफात, इतने खुराफात, अभी 22 रजब को कुंडों की ईद, खीर पूरियाँ खा के फातिहा दिला के लोग उसको भी इमाम जाफर सादिक की नियाज, ये एक बिदात है, ये गुमराह है, इसका कोई ताल्लुक नहीं है। इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश रजब के महीने में नहीं हुई है, दूसरे महीनों में रिवायत में आता है, इसमें उनकी कोई पैदाइश नहीं है, पैदाइश की खुशी मनाते हैं। असल में ये शिया का लाया हुआ अमल है कि 22 रजब को हज़रत माविया रज़ी अल्लाह अन्हु का इंतकाल हुआ, तो उनके तासुब में कि माविया रज़ी अल्लाह अन्हु को शिया से दुश्मनी है, तासुब है सहाबी रसूल को, तो इसको मुसलमानों में, सुन्नी मुसलमानों में, अहले सुन्नत वल जमात में जो सुन्नत पर और शरीयत पे अमल करने वाला हो उनके अंदर कैसे ला जाए, तो एक नया ढकोसला पैदा किया, इमाम जाफर सादिक की नियाज के नाम पर खीर पूरियाँ खिलाकर जो है लोगों को जो है इसके अंदर मुब्तला किया। ये हकीकी माना में हज़रत माविया से दुश्मनी का नतीजा है। भोले वाले मुसलमान कुंडे लगा के पता नहीं क्या क्या, ये सारे खुराफात हैं जो इस ऐसे मुबारक महीनों के अंदर शैतान किन कामों में हमें लगाया हुआ है। तो इन चीज़ों से, इन खुराफात से बचना और दीन को सही मालूम करना, अपने घर की औरतों को भी इससे बचाना है। तो ये कोई जागने की रात नहीं है, इबादत की रात नहीं है, कोई रोज़ा रखने का ये इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। अल्लाह ताला हम तमाम को इस वाक़े पर यकीन लाने और ईमान लाने वाला बनाए, थोड़ा भर का राई के दाने के बराबर भी शक से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए, क्योंकि आदमी इसके इनकार से, शक के दायरे में आने से भी ईमान से दूर हो जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो आसमानों की सैर कराई गई, जो मौजज़े से नवाजा गया, कुरान उसका शाहिद है और 100 से ज़ायद सहाबा ने रिवायतों में उसको बयान किया है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि मैंने जन्नत को देखा, इत्तलातु फिल जन्नती फरअइतु अक्सर अहली हल फुकरा, मैंने जन्नत में कसरत से लोगों को जो देखा है वो गरीब लोगों को देखा है, फ़कीर लोगों को देखा है। फ़कीर से मुराद ये नहीं जो मांग लेते फिरते हैं, फ़कीर से मुराद ये अल्लाह ने जितना दिया है उसी में खुश रहकर खनात वाली ज़िंदगी गुजारते हैं। ये फ़कीर तो मांगने वाले बड़े मालदार होते हैं, तो जितना अल्लाह ने दिया, दुनिया के मसाइल नहीं दिए, दुनिया के असबाब नहीं दिए, जितना मिला उतना खाकर बीवी बच्चों में खुश होकर ज़िंदगी गुजारते हैं, अल्लाह की ख़ज़ा और तकदीर पे राज़ी रहते हैं, ऐसे गरीब लोगों को मैंने कसरत से जन्नत में देखा है। फिर अल्लाह के नबी फरमाते हैं इत्तलातु फिन्नार, मैंने जहन्नम में देखा, फरअइतु अक्सर अहलिहन निसा, उसमें सबसे ज़्यादा मैंने औरतों को देखा है। वजह क्या है? आपस की गीबतें, चुगलियाँ, एक दूसरे का आपस में सास की बहू की, भावच की ननंद की, जटाने की, आपस की लड़ाइयाँ, झगड़े, गीबतें, चुगलियाँ, ये चीज़ें जहन्नम में ले जाने का सबब है। किसी ने किसी से पूछा कि दुनिया का सबसे बड़ा झूठ क्या है, तो एक शख्स ने कहा कि चार औरतें जमा होकर बैठ जाएँ और खामोश रहें, सबसे बड़ा झूठ है, हो ही नहीं सकता खामोश रहना। उनकी फितरत में है गीबत करना, चुगलियाँ करना, शोहरों की नाशुकरी करना, ये कसरत से जाने वाली जहन्नम में।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस को बयान किया तो औरतें रोने लगी, सहाबात रोने लगी, सहाबियात, अल्लाह के नबी इससे बचाओ का क्या तरीक़ा? कहा सदक़े और खैरात की कसरत करो और अपने ज़बानों की हिफाजत करो। अल्लाह ताला हम तमाम को इन आमाल पर अमल करने, इस मेराज के पैगाम को अपनी ज़िंदगी के अंदर लाने और इन अजाबात से बचने के लिए अल्लाह ताला हम सबको अमल करने और मेराज के वाक़े पे कमा हक हो यकीन लाने, अल्लाह ताला हम तमाम को इसकी तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तोहफ़ा इस उम्मत को ला के दिए उसकी क़दरदानी की अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। दुरूद शरीफ पढ़ के दुआ कर। اللهم لك الحمد كما انت اهل فصل على محمد كما انت اهل وافعل بنا ما انت اهل انك اهل التقوى واهل المغفره ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث لا اله الا هو الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم نسالك معجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اثم ربنا لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا حاجة هي لك رضا الا قضيتها يا ارحم الراحمين يا راحم المساكين يا ذا القوة المتين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا إلهي عبادك العاصي مقرا بالذنوب قد دعاك فاغفر لي لا يغفر الذنوب إلا أنت لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اے اللہ ہم خاطی ہیں پاپی ہیں گناہگار ہیں گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں خطاؤں میں ڈوبے ہوئے ہیں مولا بڑے گندے ہیں مولا جیسے تیسے ہیں تیرے ہی تو بندے ہیں مولا تیرے علاوہ ہمارا کون ہے تو ہی ہمارا آسرا ہے تو ہی ہمارا ماوا ہے تو ہی ہمارا ملجا ہے تو ہی ہمارا पालनहार है मौला तेरे अलावा कोई हमारा रब नहीं है तेरी ही चौखट हमारे लिए आखिरी चौखट है तेरा ही सहारा हमारे लिए सहारा है ऐ अल्लाह हम बेसहारों का तू सहारा बन जा ऐ अल्लाह अपनी अल्लाह मगफिरत वाली चादर में छुपा ले हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा हमारी ख़ताओं को दरगुजर फरमा मौला निकम में हैं जिस्म का रुआ रुआ गुनाहों में डूबा हुआ है अल्लाह हम इकरारी मुजरिम हैं हम अपने गुनाहों का इकरार करते हैं बंद दरवाज़ों में हमने गुनाह किए तिजारतों में हमने गुनाह किए अल्लाह रिश्ते नातों को तोड़कर हमने गुनाह किए जुल्म करके हमने गुनाह किए मौला हमारे गुनाहों के अंबार हैं गुनाहों के दफ्तर हैं अल्लाह तू अपनी रहमत से हमारे गुनाहों के दफ्तरों को तू मेट दे अल्लाह अपना अल्लाह तू फैसला मगफिरत का चला दे अल्लाह मगफिरत का तू फैसला चला दे इस बैठी हुई बैठे हुए मजमे की मगफिरत फरमा अल्लाह ये उठे हुए हाथों की लाज राज रख दे सबके गुनाहों को माफ़ फरमा दे सबकी ख़ताओं को दरगुजर फरमा दे अल्लाह हम अपने गुनाहों का इकरार करते हैं बंद दरवाज़ों में भी गुनाह किए हैं दिन के उजालों में भी गुनाह किए हैं अल्लाह आप हर गुनाह से वाकिफ़ हैं हम कोई गुनाह को आपसे छुपा नहीं सकते अल्लाह आप देखने वाले हैं अल्लाह काली रात में काले पहाड़ पर काली चूंटी के चलने की कदमों की आहट को आप जब सुनने वाले हैं और उसके पैरों को भी देखने वाले हैं उसके दिल की धड़कन को भी सुनने वाले हैं इतनी बड़ी कुदरतों वाले हैं मौला हमारे गुनाह आपसे कैसे छुप सकते हैं अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा अल्लाह गुनाहों को माफ़ फरमा अल्लाह बजमा तुझसे तौबा करता है अल्लाह तू नाराज़ है हमारे गुनाहों की नहुसत की वजह से दुनिया का निज़ाम बदला हुआ है मौला अल्लाह वो काबतुल्लाह पर अब्रहा अपने हाथियों की फौज लेकर आया था मौला लोगों के आमाल अच्छे थे अल्लाह आप अपनी कुदरत का करिश्मा दिखवाया था अब हाबील के ज़रिए आपने उस अब्रहा के लश्कर को अल्लाह असहाब फील को नीस्तो नाबूद कर दिया मौला आज हमारे गुनाहों की नहुसत से बाबरी मस्जिद टूटती है ना अब हाबील आते हैं ना तेरी कुदरतें अल्लाह हरकत में आती है अल्लाह
तेरी मसाजिद जहाँ पर अल्लाह अकबर के नारे लगते थे आज अल्लाह बुतकदा बने हुए हैं, आज बुतकदा बने हुए हैं। उनकी अल्लाह उनकी हिम्मतें बढ़ती हैं अल्लाह, एक के बाद दूसरे घर का तेरे घर को ढाने की फिक्रें हैं अल्लाह। बाबरी मस्जिद हाथ से अल्लाह जो छूट गई, अब ज्ञान वापी के उनके नापाक अजाइम हैं अल्लाह। इसके बाद उनकी क्या क्या सरकशियाँ हैं मौला, तू अपने घर की हिफाजत फरमा, जैसे बैतुल्ला की हिफाजत फरमाई ऐसा हिंदुस्तान की एक एक मस्जिद की तो हिफाजत फरमा, एक एक ईमान वाले की तो हिफाजत के फैसले फरमा अल्लाह, हिफाजत के फैसले फरमा। जालिम हुक्मरानों को हिदायत अता फरमा, उनके हक़ में हिदायत नहीं है तो अल्लाह सफ़े हस्ती से उनकी नक्शों को हटा दे अल्लाह, उनको सफ़े हस्ती से पाक फरमा अल्लाह। आदिल हुक्मरानों की हुकूमत को कायम फरमा, आदिल हुक्मरानों की हुकूमत को कायम फरमा अल्लाह। फिरका परस्त हुकूमतों को नीस्त नाबूद फरमा अल्लाह। मुसलमानों का इस मुल्क में क़यामत तक अल्लाह रहना आसान फरमा, रहने के फ़ैसले फरमा अल्लाह। हमारी बदामालियों ने अल्लाह, हमारे गुनाहों की नहुसत ने अल्लाह तेरी मददों को अल्लाह हमारी पुकारों को रायगा कर दिया है अल्लाह। हमारी आवाज़ें तुझ तक नहीं पहुँचती अल्लाह, तू पुकार तुझे पुकारा जाता तो अल्लाह तू पुकार का आवाज़ देता था। अम्मा युजीबुल मुस्तर राइजा दा, परेशान हाल की पुकार पर अल्लाह तेरी मददें तेरी नुसरतें अल्लाह आती थी, जैसे जंगे बदर में आई, जंगे हुनैन में आई, जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं से आपने निकाला अल्लाह, यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट से निकाला अल्लाह, अय्यूब अलैहिस्सलाम को जैसे आपने बीमारी से निकाला अल्लाह, इस उम्मत को भी तू परेशानी से निकाल ले, मुसीबतों से निकाल ले अल्लाह, आफतों से निकाल ले, मुसीबतों से निकाल ले, जुल्मों से निकाल ले अल्लाह, मजलूम बनने से निकाल ले अल्लाह। हमारे मसाजिद की हिफाजत फरमा, हमारे खानखाहों और मसाजिद की हिफाजत फरमा, हमारे बड़ों की उम्रों में बरकत अता फरमा, माँ बाप की उम्रों में बरकत अता फरमा, हमारी औलाद को हमारी आँखों का ठंडक का सामान बना अल्लाह, हमारे लिए इज्जत का मेयार उनको बना, हमारी औलाद हमें औलाद हमारे लिए इज्जत का सामान बना अल्लाह, हमारी जिल्लत और रुसवाही का जरिया ना बना, कि ये ऐसे काम ना करें जिसकी वजह से बाप का सर झुक जाए, माँ का सर झुक जाए अल्लाह, ऐसे काम करें कि बाप का सर अल्लाह उठ जाए, बाप का सर माँ का सर उठ जाए, ऐसे काम हमारी औलाद से करा दे। हमारी औलाद को नशे से बचा, जुए सी लानतों से बचा अल्लाह, फ़ोन के गलत इस्तेमाल से बचा अल्लाह, बेहयाई से बचा। नौजवान नस्लों की दीन की अल्लाह हिफाजत फरमा अल्लाह, उनके दीन की हिफाजत फरमा। हमारे माँ बाप की उम्रों में बरकत अता फरमा, जिनके गुजर चुके खबरों में करवट करवट, उनको राहत नसीब फरमा अल्लाह, राहत नसीब फरमा, इस मजमे को कबूल फरमा अल्लाह, मेराज के पैगाम को लेने वाला बना, हमें नमाजी बना, हमें नमाजी बना, हमें बेनमाजी बना के मत उठा, हमें बेनमाजी बना के मत उठा, हमारा सर उस काबिल बना के तेरे दर पे झुके, इन हमारे सर को वो अल्लाह तू तौफीक दे कि अल्लाह तेरे दर पे हम झुकाने वाले बने। अगर ये सर तेरे दर पे ना झुकेगा तो अल्लाह हर जगह झुकेगा अल्लाह, हर जगह झुकने से बचा ले, तेरे दर पे झुका ले, तेरे दर पे झुका ले, पांच वक्त का नमाजी बना दे, हमारे मसाजिद को आबाद फरमा दे, आबाद करने वालों को आबाद फरमा दे अल्लाह, मसाजिद को आबाद फरमा दे, आबाद करने वालों को आबाद फरमा दे अल्लाह, मसाजिद में जिस किस्म का भी ताउन करने वाले हैं अल्लाह उनके ताउन को कबूल फरमा, उनके अल्लाह देने दिए गए माल में बरकतें अता फरमा अल्लाह, मसाजिद की कमेटियों के अल्लाह अराकीन में मोहब्बत पैदा फरमा, उनके उम्रों में बरकत अता फरमा अल्लाह, खिदमत करने वालों की उम्रों में बरकत अता फरमा, जो गुजर चुके उनकी मगफ़िरत फरमा, खुसूसन सरदार भाई अल्लाह तेरे घर की खिदमत करके गए उनकी मगफ़िरत फैसले फरमा अल्लाह, तो उनसे राजी हो जा, उनकी अल्लाह खामियों को दूर फरमा, उनकी नेकियों को कबूल फरमा अल्लाह, जो मौजूदा हमारे अराकीन हैं उनकी उम्रों में बरकत अता फरमा, खुसूसन हमारे मखदूम भाई अल्लाह उनकी उम्र में बरकत अता फरमा, उनको सेहत अता फरमा अल्लाह, बेलौस अल्लाह
सिर्फ तुझको राज़ी करने के लिए तेरे घर की जिम्मेदारी का बोझ उठाए हुए हैं, लोगों की बातें भी सुनते हैं, दीन का मौला तेरे घर का काम भी करते हैं मौला, सिर्फ इसलिए कि तू राज़ी हो जाए। दुनिया के लोगों से कुछ नहीं चाहिए मौला, तेरी रज़ा चाहिए। तेरी रज़ा के लिए ऐ अल्लाह ये सब कुछ करना है, तो राज़ी हो जा ऐ अल्लाह, तो राज़ी हो जा ऐ अल्लाह। हमारे हर मुसल्ली को कबूल फरमा, हर मुसल्ली की उम्र में बरकत अता फरमा ऐ अल्लाह। मस्जिद वाली जमातों को कबूल फरमा, आपस में मोहब्बत उल्फतें पैदा फरमा ऐ अल्लाह। यहाँ से दीन का काम करने की तौफीक अता फरमा, अतराफ़ की बस्ती में दीनदारी को पैदा फरमा, माओं के अंदर हया पैदा फरमा, बच्चों के अंदर दीनदारी को पैदा फरमा, हमारी औलादों को हाफिज़ कुरान बना, आलिम दीन बना, दीन का दाई बना ऐ अल्लाह। तेरे रास्ते में देर और दूर के लिए निकलने वाला बना ऐ अल्लाह। होने वाला जो इज्तिमा है अल्लाह, गुंटूर में जहाँ इर्तिदाद का माहौल है अल्लाह, अकाबिरीन की वहाँ आमद है, ये फ़िक्रें हैं कि तेरे नबी का लाया हुआ दीन हरकत से पक्के मकान में दाखिल हो जाए और सबके अंदर दीन की फ़िक्रें आ जाए, तेरे आखिरत की फ़िक्रें आ जाए, तुझसे ताल्लुक जोड़ने वाला बन जाए। इसके लिए 10 और 11 को गुंटूर के इलाके में दावती तबलीगी इज्तिमा है, सबका पहुँचना आसान फरमा, वहाँ की तैयारियों में अपनी मदद और नुसरत शामिल हाल फरमा अल्लाह। हासिदीन के हसद से बचा ऐ अल्लाह, नज़र लगाने वाली निगाहों से हिफाजत फरमा, फितनों के फितने से हिफाजत फरमा, इज्तिमा को कामयाब फरमा, हिदायत का ज़रिया बना ऐ अल्लाह, रुश्द व हिदायत का ज़रिया बना, हिदायत की हवाओं को आम फरमा, इस बैठे हुए मजमे को कबूल फरमा, इनके उठे हुए झोलियों को कबूल फरमा। ये मजमा जो बैठा हुआ है ऐ अल्लाह, आप इनके दिल के इरादों को जानते हैं, दिलों में आने वाले ख्यालों को भी जानते हैं, या आलमु माफी सुदूर हैं व हुस्सिला माफी सुदूर हैं ऐ अल्लाह। आप दिल में आने वाले ख्यालात को ऐ अल्लाह, जायज़ तमन्नाओं को ऐ अल्लाह, इनके ख़ज़ाने अल्लाह, इनकी जायज़ ज़रूरतों को अपने ख़जाने से पूरा फरमा, किसी को महरूम न फरमा ऐ अल्लाह। बे औलादों को औलाद अता फरमा, जो बिन बिहाई लड़कियां घरों में बैठी हैं ऐ अल्लाह, जहेज़ के लानतों ने ऐ अल्लाह, जहेज़ की रस्म व रिवाज ने ऐ अल्लाह, हयादार बेटियाँ घरों में बैठी हुई हैं, उनके मुनासिब जोड़ों का इंतज़ाम कुदरत से पैदा फरमा, कुदरत से पैदा फरमा कर माँ बाप को चैन सुकून नसीब फरमा, घरों में मियाँ बीवी के झगड़ों से ऐ अल्लाह आफियत अता फरमा, मोहब्बत अता फरमा, दरगुजर का मिजाज पैदा फरमा ऐ अल्लाह, दरगुजर का मिजाज पैदा फरमा ऐ अल्लाह, माँ बाप की खिदमत करने वाला बना ऐ अल्लाह, बे औलादों को औलाद अता फरमा ऐ अल्लाह, बे औलादों को औलाद अता फरमा ऐ अल्लाह, आप ही औलाद देने वाले हैं ऐ अल्लाह। हमारे खुसूसन मौज़िन साहब को ऐ अल्लाह, उनकी गोद को हरी फरमा, औलाद से उनकी आँखों को ठंडक नसीब फरमा, औलाद अता फरमा ऐ अल्लाह, तू ही देने वाला है, कोई नहीं दे सकता ऐ अल्लाह, डॉक्टर कुछ नहीं कर सकते ऐ अल्लाह, सारी ताकतें हीच हैं मौला, तेरे इशारा कुन फयकुन, तू कह देता है हो जा तो हो जाती है ऐ अल्लाह। फ़लस्तीन के मुसलमानों की जान व माल की इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत फरमा ऐ अल्लाह, वो जो कुर्बानियाँ दे रहे हैं उनकी कुर्बानियों को रायगा ना फरमा ऐ अल्लाह, जिस खून के ज़रिए गर्दनों को कटा कर, जिस खून से तेरे नबी के लाए हुए दीन के उस बाग को, उस चमन को ऐ अल्लाह वो सींच रहे हैं ऐ अल्लाह, उस बाग की हिफाजत फरमा, बैतुल मक़दिस की हिफाजत फरमा, उनकी नस्लों की हिफाजत फरमा, उनके जानो ईमान की हिफाजत फरमा ऐ अल्लाह, सारों को शहीदी का मर्तबा नसीब फरमा, तू उनसे राज़ी हो जा, तू उनसे राज़ी हो जा ऐ अल्लाह, मशक्क़तें जो झेल रहे हैं उसको ख़त्म फरमा, राहत अता फरमा ऐ अल्लाह, आसानी का मामला फरमा मौला, हमारे बीमारों को शिफा अता फरमा। जिन लोगों ने दुआओं के लिए कहा है या कहना चाहते हैं नहीं कह सके ऐ अल्लाह, सब की ज़रूरतों को पूरा फरमा मौला, अपने फ़ज़्ल व करम से हमारी दुआओं को कबूल व मंजूर फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नक अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नक अंतत तव्वाबुर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।